ਦੇਲ ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਨਾਲ ਹੱਜ ਉਮਰਾ ਕਰਾਏ ਇਹ ਤੂੰ ਸਾਰੇ ਉੱਠੀ ਕੇ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਚਲੇ ਜਾਓ ਚੁੱਕੇ ਵੱਡਿਆਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ ਜੀ ਉੱਠੀਓ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਚੰਗੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਬੱਚਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਅੱਛਾ ਬੱਚਾ ਇਹ ਵੀ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਰਾਹ ਦਿਓ ਬਈ ਰਾਹ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਬਾਣਾ ਪੁੱਤਰ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਚਲੇ ਜਾਓ ਉੱਥੇ ਸ਼ਾਬਾ ਰਾਹ ਦਿਓ ਉੱਠੀਓ ਉੱਠੀਓ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਜਿੱਥੇ ਬੈਠੇ ਥਾਂ ਹੀ ਬੈਠਿਆ ਰਹਿਣਾ ਉੱਠ ਜਾਓ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਪਗੜੀ ਆ ਲਿਆ ਉਹ ਪਗੜੀ ਆ ਲਿਆ ਆ ਜਾ ਤੂੰ ਹੀ ਆ ਜਾ ਸ਼ਾਬਾ ਉੱਠੀ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਉੱਥੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹਾ ਪਿੱਛੇ ਹੋਵੋ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਪਿੱਛੇ ਹੋਵੋ ਹੋ ਜਾਓ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹਾ ਪਿੱਛੇ ਸੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਪਿੱਛੇ ਹੋਵੋ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਟੁਰ ਜਾਓ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ ਰਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲੋ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਹੋ ਜਾਓ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਇੱਥੇ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਣ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਹੈ ਸਾਡੇ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਹੁਸਨ ਹੈ ਉਹ ਤਰਬੀਅਤ ਕਰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਬੱਚੇ ਪਿੱਛੇ ਖਲੋ ਕੇ ਵੇਖਣ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਡੇ ਕੀ ਪੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਹੋ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਵਿਚਾਰੇ ਬੈਠੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਜੀ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਚੁੱਕੇ ਬੱਚੇ ਹੋਏ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਫਿਰ ਮਾਹੌਲ ਡਿਸਟਰਬ ਹੋਣ ਦਾ ਖਤਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵਜਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਬਹਿਣ ਪਿੱਛੇ ਔਰ ਬੈਠ ਕੇ ਵੇਖਣ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਕੀ ਪੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਫਿਰ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਵੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਾਤ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਹਜ਼ਰਾਤ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹੋਏ ਹੋ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰਾ ਚੁੱਕੇ ਹੁਣ ਫਰੰਟ ਸੀਟਾਂ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਅਤੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਸੋ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਨਵਾਨ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਨਾਬ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਬਤੌਰੇ ਸਬਕ ਸੁਣਾ ਸਕਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਯਾ ਰੱਬਲ ਆਲਮੀਨ ਵਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮੁ ਅਲਾ ਖਾਤਮਿਲ ਅੰਬੀਆ ਵਲ ਮੁਰਸਲੀਨ ਅੰਮਾ ਬਾਅਦ ਫਅਊਜ਼ੁ ਬਿੱਲਾਹਿ ਮਿਨਸ਼ ਸ਼ੈਤਾਨਿਰ ਰਜੀਮ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ ਸ਼ਹਰੁ ਰਮਦਾਨ ਅਲਜ਼ੀ ਉਨਜ਼ਿਲ ਫੀਹਿਲ ਕੁਰਾਨ ਆਮਨਤੁ ਬਿੱਲਾਹਿ ਸਦਕੱਲਾਹੁਲ ਅਜ਼ੀਮ ثم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والبرهان الرشيد سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سارے حضرات محبت نال درود پاک پڑھ لو الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله انتہائی عزت و تکریم دے لائق زینت بزم سادات کرام معزز و مکرم علماء کرام جملہ اشاکان صحابہ و اہل بیت اللہ رب العزت دی فضل و توفیق دے نال اسی سارے آئیتی سالانہ محفل پاک دے اندر حاضری دا شرف حاصل کر رہے ہاں جس نو ہر سال دی طرح اس سال بھی احباب نے ترتیب دتا ہے ਮੈਂ ਦੁਆਗੋ ਹਾਂ ਖੱਲਾ ਕੇ ਆਲਮ ਇਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗਾਨੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਰਕਾਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਜੁਮਲਾ ਮੁਆਵਿਨੀ ਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰੀਨ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਸਭ ਨੂੰ ਕਦਮ ਕਦਮ 'ਤੇ ਖੈਰ ਓ ਬਰਕਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਮੇਰੇ ਬਰਾਦਰੇ ਤਰੀਕਤ ਮੁਹਤਰਮ ਓ ਮੁਕਰਮ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਕਾਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਆਜ਼ਮ ਸਾਹਿਬ ਅਤਾਰੀ ਔਰ ਅਲਾਮਾ ਮੁਹੰਮਦ ਆਸਫ ਨਿਆਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਅਤਾਰੀ ਆਪਣੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮਨ ਫਰਮਾਇਆ ਔਰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਅਲਤਾਫ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਫਰਮਾਈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਅਲਾਮਾ ਸੈਯਦ ਕਲੀਮੁੱਲਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਔਰ ਆਪ ਦੀ ਟੀਮ ਦੀ ਇਹ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਬਕ ਸੁਣਾ ਕੇ ਜਾਓ ਇਹ ਟਾਈਮ ਤੈਅ ਪਾਇਆ ਹਾਂ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਖਿਦਮਤ ਹਾਂ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸਲਾਹੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਬਿਲਖਸੂਸ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਆਮਦ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਤਿਆਰੀ ਹੋ ਸਕੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਇਸਲਾਹੇ ਅਕਾਇਦ 'ਤੇ ਵੀ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਸਬਕ ਜ਼ਰੂਰ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਕਾਂ ਕਿ ਇਸ ਉਨਵਾਨ 'ਤੇ ਹੀ ਰਵਾਂ ਲੇਕਿਨ ਜਨਾਬ ਦੀ ਖਿਦਮਤਾਂ 'ਚ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖੋ ਤਾਂ ਕਿ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਅਤੇ ਸੁਣਨ ਦਾ ਸਕੂਨ ਮਿਲ ਸਕੇ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ ਮੈਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨਬੀ ਰਹਿਮਤ ਸ਼ਫੀ ਉਮਤ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵ ਆਲਿਹੀ ਵ ਅਸਹਾਬਿਹੀ ਵਬਾਰਕ ਵਸੱਲਮ ਆਪ ਦਾ ਫਰਮਾਨੀ ਅਕਦਸ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ਾਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਬਰਾਬਰ ਉਤਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਵਸਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਫਰਮਾ ਹੁਣ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਦਰੂਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜ੍ਹੇ ਜਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪੜ੍ਹੇ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਦਾਵਤ ਹੈ ਕਿ ਦਰੂਦ ਮੁੜ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਉਸ ਦੀਆਂ ਬਰਕਾਤ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਮੁਯੱਸਰ ਆ ਸਕਣ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹ ਸਭ ਦੀਆਂ ਬਰਕਾਤ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੁਯੱਸਰ ਆਸਣ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਬਿਹਤਰ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਔਰ ਆਖਰਤ ਵੀ ਬਿਹਤਰ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਮੁਕਰਮ ਇਹ 12 ਮਹੀਨੇ ਨੇ ਔਰ 12 ਦੇ 12 ਅੱਲਾ ਨੇ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਅਜ਼ਮਤਾਂ ਔਰ ਸ਼ਾਨਾਂ ਵਾਲਾ ਮਹੀਨਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਵੀ ਹੈ ਇਹ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਉਹ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਬਾਲਗ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫਰਜ਼ ਨੇ ਔਰ
ये भी जहन नशीन फरमा लो कि इदा एक टाइम पीरियड होंदा है कि सुबह सादिक तो लेके गुरूबे आफताब तक ये साढ़े उत्ते खाना पीना और ख्वाहिशात नफसानी ये बिल्कुल मना हो जाती ने। इला ये कि बंदा मुसाफिर होवे या मरीज होवे तो उसनू वत छूट होंदी है, या शेखे फानी होवे, शेखे फानी का मतलब होंदा इतना बुढ़ा होवे कि वह रोज़ भी ना रख कर सके और उन्हों सही होवन दा कोई करीब करीब आसार भी ना नज़र आते होवन तो उसते भी रोज़े नहीं, अलबत्ता वह कफारा देवे और उन्हां दी तरफों उस कफारे नूं बतौरे फिदिया आख्या गया। एक कफारा वाजिब फर्ज हुंदा है, ये बतौरे फिदिया हुंदा है ताकि उहदे रोज़े उन्हां दा सवाब उहदे नामे अमाल दे विच लिखिया जावे। समझ आ रही है आप सभी हजरात नूं? ग्रामी कदर हजरात सूफिया फरमांदे ने ये जिहड़ा रमज़ान शरीफ का महीना है ना, ये जिस तरह दुनिया के अंदर कोई भी शोभा लै लो उहदा सीजन हुंदा है। तुसी गर्मियां का मौसम लै लो तो इहदे विच कणक का सीजन हुंदा है, सर्दियों का लै लो तो गन्ने का सीजन होंदा है, इस तरह है ना जी। अगर तुसी देहाती हिसाब ना वेखो, तुसी कपड़ियां का वेखो तो ईद शबरात ते सीजन होंदा है या शादियां ब्याहां ते होंदा है। इस तरह तुसी आ बिजली के कम वालों वेख लो, एसियां फ्रिजां वालों इन्हां दा गर्मियां सीजन होंदा है, आ हीटर मीटर वालों नूं वेख लो, गैस वालों इन्हां दा सर्दियां च होंदा है। हर चीज़ का एक सीजन है। सूफिया फरमाते हैं जिहड़ा रमज़ान है ये ईमान वाले वास्ते नेकियां का सीजन है। तवज्जो नहीं फरमाई, सुभान अल्लाह की आवाज़ पूरी आनी चाहिए है तुहाडी। ये जिहड़ा रमज़ान शरीफ है ये नेकियां दा सीजन है, इहदे विच ये मौका दिता जांदा है महबूबे पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत नूं कि तुहानूं ये महीना मिल गया है, बरकत लैके आया है, ते इहदियां बरकतां जितनियां लै सकदे हो लै लो। समझ आ रही है? इहदे त्री दिहाड़े आउंदे ने, पहले दा दिहाड़िआं नूं अशरा रहमत आख्या गया है, दूजे नूं अशरा मगफिरत आख्या गया और आखिरी अशरे नूं जहन्नम तों आजादी वाला आख्या गया है। आवाज़ बहु मठेरड़ी है, मैनूं आख्या गया पंजाबी, मैं उर्दू स्पीच हाँ लेकिन हुण तरला करदा बैठा, भी इतना तो तरला तुहाडा भी बनता है ना, सुभान अल्लाह अल्लाह। ठीक है, एक घंटा मैं तुहाडी समा खराशी करांगा और इंशाल्लाह एक घंटा टाइम होना है, तुहानूं जज़ाक अल्लाह आखण दी लोड़ ही नहीं पैणी, जान छुट जानी है, लेकिन उतनी देर तक आपने तवज्जो तो जे जिम्मे तू सलाह बनाई बैठो, मैं लगता 20 मिनट भी मैं कोई ना तक सा ये तुम बोल रहे हैं तो फिर ही मैं कोई सबक सुना सकूंगा आप हजरात को। ये नेकियां का सीजन है। उलमा फरमाते ने इस बात को सुनो और दिल दे नाल और गौर दे नाल सुनो, फरमाया इहदे अंदर जेड़ा नफल पढ़े ना बंदा उस नफल का सवाब फर्ज के बराबर, और जेड़ा बंदा फर्ज पढ़े फर्ज का सवाब अल्लाह 70 गुणा अता फरमा देता है। तवज्जो हे सटे तू सुभान अल्लाह आ जाए तो तभी बड़ी गल है जनाब। समझ आ रही है आप हजरात? और ये कोई भी नेकी करो उदा एक गुना सवाब नहीं मिलता, 10 तू लैके 70 गुना तक ये सवाब अल्लाह रब्बुल इज्जत अता फरमा देता है, याद रख लो। और ये रमजान शरीफ का वह मुबारक महीना है, हुण चूंकि तरबीयती बात है तो इन समाप्त फरमाओ, रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे ते मेरे नबी दी ज़ात अकदस, जिस वेले रमजान शरीफ का महीना करीब हो गया आमद रमजान, तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल मुबारक आ, आप एक खुतबा इरशाद फरमाते सन, इसे तरह इनू तुसी इस्तकबाल रमजान कह लो, आप खुतबा करते सन और खुतबे दे विच समझाते सन कि रमजान शरीफ का महीना आ रहा, बरकत वाला महीना है, रहमत वाला है, मगफिरत वाला महीना है, अल्लाह दी रहमत समेटने वाला महीना है, अजीम महीना है, जहन्नम तू आजाद करावण वाला महीना है। समझ आ रही है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकायदा एदे फजाइल और एदे खसाइल और एदे महामद और महासिन बयान कर दें कि रमजान शरीफ है, ताकि तमाम मुसलमानों का एक जहन बने कि असा एदे ज्यादा ज्यादा इबादत करनी है। और नबी पाक फरमा दिया लोगो तुहाडे विच एक वो अजीम महीना आंदा पिया है, तवज्जो है सारे भाइयों की, तवज्जो मेरे रहनी, वो अजीम महीना आंदा पिया है, फरमा जिहदे विच शैतान नूं बन दिता जाता है। अच्छा गल सुन लो, शैतान बने हुए शतूंगड़े खुले होंदे ही ने, फ्रंट सीटां ने ढिले हो बहु ढिले हो, शैतान बनी जाता शतूंगड़े खुले होंदे ही ने, ते शैतान तो बनी गया शतूंगड़ियां कोल भी बचना ही ने, यह भी गल नाल है। उहदी जिहड़ी तरबीयत पूरे साल की मेहनत होंदी है मुड़ो नज़र ते आउंदी है ना, भाई कई बंदे आउंदे ने भी नमाज भी हेक नहीं छड़नी ते खजूर भी 1100 रुपये किलो वेचनी है, मैं क्या बड़ी गल है भाई जान, नहीं तवज्जो फरमाई, ये तो सिर्फ खजूर वाले नहीं, ये विच सारे जिहड़े मतलब महंगाई जिन्हों आते ना मसनूई महंगाई उतनी होंद नहीं जिन्हें दबी खलोते जी गल पेट्रोल महंगा हो गया, भाई तेरिया खजूर पेट्रोल से चल दियाँ, खुदा का खौफ कर एक जायज़ मुनाफा ले लै
ईमान आलिया ते थोड़ा जा शफकत और मेहरबानी कर, जायज मुनाफा ले। पर यही तो नहीं ना भी तू जेड़ा आया तू से रुको के तू अदा गुरदा ही करना यार, इंज नहीं होना चाहिए। फरमाया शैतान नूं इहदे विच बन दिता जांदा है। और फरमाया ओ महीना है, गौर दे नाल सुनिया जे समझ आवे तां, फरमाया इस दे अंदर अल्लाह ने एक रात अता फरमाई है। अगर कोई इबादत करने च कामयाब हो जाए और रात किसी नूं मिल जाए, फरमा अल्लाह ताला हजार महीने तो बेहतर सवाब अता फरमा देता है। ये मेरे महबूबे पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप खुतबा इरशाद फरमांदे आ। और नबी पाक का मामूल अकदस हा जिहड़ा आप दी सीरत विच मिलदा है, आप बंदियां नूं सदके ना जिहदे नाल भी कोई लैण देण दा मामला, आप मामला क्लीयर कर देना, ए भी मैं तेरे को लैणे ने ए देणे ने ए काबू कर। आप फरमांदे आ कि जिस बंदे दा कोई कैदी है जिहदा कोई लैण देण है वह क्लीयर करो। क्यों? फरमाया है सारे मुआमलात अपने जहनी तौर पर फ्रैश हो जाओ, जो रमजान आउंदा पिया है मुड़ तुहाडा दिमाग इदे ना होवे, बस मालिक की इबादत आले पासे होना चाहिए है। समझ आ रही है आप सभी हज़रात? और नबी पाक फरमा दिया लोगों ये महीना आम नहीं, ये हुजूर दा खुतबा मुबारक है, उदे चीदा चीदा जेडे खास पैगाम ने अर्ज कर रहे हैं। यो महीना है हर रोज अफतारी दे टाइम ते अल्लाह लखां लख लोगों की बख्शिश फरमा के उन्होंने जन्नती बना देता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खुतबे च इरशाद फरमाते हैं ये रमजान शरीफ का महीना है और ये माहे गुफरान भी है और माहे रमजान भी है। ठीक है ग्रामी कदर हजरात, इस वास्ते ये महीने के बारे जिवें तुसीं अज महफिल करके और लोगों को अवेयरनेस दे रहे हो, नबी पाक अलैहिस्सलाम आप खुद इस तरह खुतबा इरशाद फरमा के लोगों की तरबियत फरमाते हैं। लेकिन अफसोस इस गल का है साडे मुसलमान बहरहाल सुस्तियां करते पे ने, चंगे भले हट्टे कट्टे होकर रोजा नहीं रखते, जबकि उलमा ने इस बात को लिखा है। मेरे पीर साहब ने रिसाला रमजान की शांति जरा लिखा है ना, उन्होंने कभी तुम वेखो तो पता लग जाए, और ये को गप नहीं है, ये सूफिया ने लिखे है सब ने। और ये बड़ा एक अग की पूजा करने वाला जिन्हों आप मजूसी आने हैं, वह अपने छोटे बच्चे लैके बाजार के गया रमजान का महीना हा, हालांकि वह तलक ही कोई रमजान के नाल, तो वह छोटा बाल ही ना, तो बाल तुम्हें पता बाल ही आता। उसने कहा अब शायद लह दे, उसने कहा पुत्र रमजान नहीं तो मुड़ खावी ना, उसने कहा ठीक हो गया। लेकिन वो दिल चे या भी अबे मैंने दसिया तो है, तो चलो कोई नहीं, मुड़ रमजान तो मुसलमाना वास्ते हुआ, साढ़े वास्ते तो कोई ना हो। उसने लै लिया थोड़ी देर तो बाल आ, कितनी देर वो सबर करना, उस तो बाद दिल किया तो जो शह खानी शुरू की ना, उस रख के चमाट मारी बाल के मुँह के उत्ते, तो बाल आखन लगा अब्बा बड़े अब्बा बन कसाई तो ना बना, मैं कुटी जाना, मैं जटकी जी बोली बोलता पैना ताकि तुम समझ आ जाए। उस आखिया बड़े मैंने कोर्ट च ना, उस आख्या तेन जुमा आख्या भी रमजान का महीना ही तो हया करते तो किया क्यों नहीं। उस आख्या कि यह तो मुसलमान वास्ते साढ़े वास्ते तो नहीं, उस आख्या भावें उन्होंने वास्ते अस हया भी नहीं कर सकते। बोलो सुभान अल्लाह, खैर है जे सुभान अल्लाह नाल किसी ने कुछ हो गया तो मैं जल ली सा बन्ना त्रुटा पीर मैं भी हाँ। सुभान अल्लाह की आवाज नहीं आई मेरा पुत्र, तकड़े होके बोलो तरह तकड़े होके। अच्छा हूँ होया कि हो सके अस हया भी नहीं कर सकते, वो खैर बाला चुप कर गया, वो घर गया ना। हूँ इस गल का भी एक अपना लुत्फ है, चेक कर कि आनू नहीं आता, सुर का इंतजार नहीं करना, मौलवी सुर लो सू मैं बेसुरा ही नहीं, यही जोड़िया गल्ला कर बस सादा गल्ला। वो जो रात बिस्तरे से चल के सुता अख लगी तो लग मदीने वाले दे नाल गए। मेरे हबीब ने जलवागरी फरमाई, महबूबे पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दी आमद जे दे कोल हो जावे ते वातो सआदत मंद ना बने, ये किवें हो सकदा है? महबूबे पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने इस रमजान दे अदब ओ इहतराम दा सदका ओदे वास्ते दुआ भी की, कलमा भी पढ़ाया, ईमान आला हो गया, सिर्फ रमजान दा इहतराम कीता है। और है कौन मजूसी? ये अंदर दो पहलू ने भाई जान, पहली बात है रमजान का अगर मुसलमान हया न करे तेरे वास्ते लम्हा फिक्रिया ते है ना, मुड़ तू ना मैंने खाबे कभी नबी की जियारत नहीं हुई, तू हया चौखा करे ना रमजान का कुरान का ईमान का, ते जिन्ना हया किया मदीने वाला माही मुड़ आया खाबा दे विच, इस वास्ते हया करना चाहिए सानू मुसलमानों। और दूसरी बात जिहड़ी तवज्जो तलब है मेरे भाई, गल बंदा हया ते अदब करे ते तां ही मकबूल होंदा ही नहीं, नबी पाक की जात होवे, सहाबा होवे, अहले बैत होवे, कुरान होवे, रमजान होवे, दीनी मसाइल होवे, हज होवे, ए महाफिल होवे, इन्हां दे बारे हमेशा अदब दे कलिमात मुंह चो कढ़िया करो, एहतराम वाले कढ़िया करो,
कभी मौलवियों के खिलाफ बकते हो, कभी पीर के खिलाफ बकते हो, कभी सियाबा और अहले बैत के खिलाफ बकते हो, तो उत्तू आ दो मैं मुसलमान हाँ। मैं क्या कमाल वाली गल है भाई, वह असाबे कहफ का जो कुत्ता हा वह कुत्ता होके असाबे कहफ नू नहीं भौकिया, इतने बंदा होके असाबे मुहम्मद नू भौकदा वधा है। सवाल तो पैदा होंगे ना फिर, मतलब सानू अदब की तलकीन की गई। एक अद्धा तो तुसा लिखे हुए वेख्या होना है, बा अदब बा नसीब, बे अदब बे नसीब। तो एक अद्धा वास्ते जुमला नहीं है, ये अमल वास्ते है। ये दीवारा ते लिखण वास्ते नहीं, मेरा चाह नहीं अमल वास्ते है, लेकिन असी फैशन रिवाज बस ठीक हो गया जनाब। यह जितने दुकानदार बैठे हो यह जनाब अली सारे आपने वेख्या होना जनाब, वो रमजान शरीफ के कार्ड बना दे 500 कार्ड, जेड़ा सौदा लेना उनका नाल अपना कार्ड तोंदे दियो। कार्ड की तेन इन्नी फिक्र है, कभी उठ के सारी भी एडे काम ना की आई। पॉइंट टू बी नोटेड, थोड़ा सा सोच सकते हैं। कार्डा का तेन शौक चढ़ गया, मैं कार्ड बनाने ने। हालांकि उलमा फरमाते हैं कोशिश करो सादा बनाओ, जिद उत्ते सिर्फ टाइम टेबल होवे, और टाइम टेबल भी किसी सही अकीदा सुन्नी आलम के को पुछ के बनाया कर, जेड़ा हाथी चढ़ जा दब ना दिता कर। बोलो तो सही चपड़िया, इस बात को समझने की कोशिश कर, और उस तो बाद कार्ड बना, और उसके तो कोशिश करके जो अकवाले जरिए होंगे ना, जो अच्छे अच्छे जुमले होंगे वो लिखा कर। कोशिश करना कुरान लिखना हदीस लिख, क्योंकि साढ़े लोग बाद अदब नहीं करते, उन्होंने तले साड़ देते, जान भी कर पड़िया बस औकात उत्ते मक्का मदीना बना लेंगे हो, बाद सड़ देंगे तले। यार इंज ना करना, यह बेअदबिया सानू इतों तो, जजाक अल्लाह, बेअदबिया सानू इतों तो ले आई, अदब कर मेरा समोड़ सोना। समझ आ रही है आप रात को? और ये मैं चलदिया चलदिया गल की है, मेरे भाई मेरे अजीज जदों सानू ये गल्लां समझ आ जा सन ना, उस वेले रमजान शरीफ दी अपनियां बरकतां सानू अता फरमाएगा। अज रमजान शरीफ दी बरकतां सानू उस तरह मुयसर नहीं आ रही जिस तरह सहाबा इकराम अहले बैत अथार और ये कामिल उन्हें मिलदियां, उसकी वजह कि असीं उन्हें हया भी तो नहीं ना करते। दोस्तान मुकर्रम, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आपकी तालीमात नूं वेख्या जाए, ये जड़ा रमजान शरीफ का महीना है, इंतहाई मुहब्बत अकीदत एहतराम और प्यार दे नाल मनावण वाला ये महीना है, एदा जितना भी हो सके दे इस्तकबाल कीता करो। तवज्जो है मेरे भाइयों की, कोई नहीं है। नबी पाक अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया, जरा गौर करके सुन सो ताकि तुहानू गल समझ आ जाए। मेरे सोने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फरमाया जिहड़ा बंदा रमजान का एक रोजा रखता है ना, एक रोजा उन्होंने पता कितना सवाब ठीक ने। साहिब बारह शरीयत ने ना रमजान वाले चैप्टर के हदीस लिखी, मैं मफूमन सुनाई पे ने फरमाया कि जो बंदा एक रोजा रखे, तवज्जो है ये किदा ही होर मौजू तो ना सुने, ये तो मैंने बानिया ने महफिल ने दिता, मौजू बड़ा ढोरी ही ने, मैं तुम दसा जा असल इसे दवाई की लड़ है साम। फरमाया जरा एक बंदा रोजा चा रखे, अल्लाह तला जहन्नम तो इतना दूर करता है जितना आए कां होंगे ना, कां ये जम्मण वाले दिहाड़े तो उड़ना शुरू करे, ते मरण आले दिहाड़े ताकि उड़दा रवे उड़दा रवे उड़दा रवे। ते फरमाया जितना पद इसने करना है ना, तो वजह नहीं फरमाई आप हज़रात ने, ते फरमाया जितना पद कां उड़न आले दिहाड़े तो मरण आले दिहाड़े तो करे सी ना, अल्लाह ताला एक रोजा रखने वाले बंदे नू जहन्नम तो इतना दूर फरमा दे सी। अल्लाह अकबर। लेकिन माशाल्लाह ए बुजुर्ग आउदे तवज्जो करो भाई, आउदे तवज्जो कर, आइए भाई इधर भी वेखे जरा पोत्र सोना, बह जा मेरा चन, इधर आ जाए इधर आ जाए, नाराज ना हो, आ जाए आ जाए आ जाए। मैं असल तालिब इल्म तो मैंने सबक सुनावण दियो, मौजू तुसा बड़ा मेरे पसंद दिता, मैं तुम्हें सही दसदा पिया। सुभान अल्लाह, फरमाओ बरकत लैण वास्ते माशाल्लाह। ग्रामी कदर हजरात, अच्छा इस हदीस बाग दे विच कां दा एक मिसाल दिती गई है भी जितनी दिहाड़े कां जम्मण वाले दिहाड़े उड़ सी ना, तो मरण वाले दिहाड़े ते उड़दा रहा सी जितना पा धो करे सी। अच्छा यार पक्खू तो बाकी भी हैं सारे, ये कां का नाम क्यों लिया है? सोचने की गल है ना, हुण आओ जरा इस तू परदा भी हटावा, तुहानू गल भी समझावा भी कां का नाम क्यों लिया है। याद रख लो अहले अरब के अंदर अज भी एक मकूला बोलिया जाता है, वह आते ने कि कां नू रिस्क देने वाले मालका असी तो तेरे बंदे हैं, सानू भी रिजुक दे। अच्छा ये जो ये रूहुल बयान के अंदर मौजूद है, और हयातुल हैवान परसों तो अंदर भी तुम्हें तफसील दे नाल मिल जाएगा, अलामा दमीर लिखे सारी गलबात। सवाल यह पैदा होता है ये अहले अरब ये कां की गल क्यों करते, भी कां नू रिस्क देने वाले बाकी भी तो सारे देता है। उत्थे वजह यह लिखी, मैं इधर विखे फरमाया वजह ये जो कां जड़े दिहाड़े अंडे तो बाहर निकलता है ना,
ਇਹਦੇ ਜਿਸਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਵਾਲ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਆ ਗੋਸ਼ਤ ਦੀ ਬੋਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਨੇ। ਇਹ ਕਾਂ ਜਦੋਂ ਅੰਡੇ 'ਚ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਨਾ ਬੱਚਾ, ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਾਂ ਨਰਮਾਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਵੇਖ ਕੇ ਡਰ ਕੇ ਉੱਡ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਸਾਡੇ ਘੌਂਸਲੇ 'ਚ ਹੀ ਬਲਾਂ ਆਈ ਪਈ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਈ ਆਪਣੇ, ਇਹ ਉੱਡ ਜਾਂਦੇ। ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਚਲੀ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਵੀ ਕਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਿਉਂ ਹੈ। ਇਹ ਜਦੋਂ ਅੰਡੇ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦਾ ਅਤੇ ਮਿਸਲੇ ਬੋਟੀ ਦੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਆ ਕਾਂ ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਨਰਮਾਦਾ ਦੋ ਹੀ ਉੱਡ ਕੇ ਫੱਜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਹੋਇਆ ਕੜੀ ਬਲਾਂ ਆ ਗਈ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਹੈ। ਔਰ ਪਤਾ ਕਿਤਨੇ ਦਿਹਾੜੇ ਤੱਕ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ? ਉਲਮਾ ਲਿਖਦੇ ਨੇ 25 ਦਿਹਾੜਿਆਂ ਦੇ ਕਰੀਬ, ਬਾਅਦ 21, ਬਾਅਦ 19, ਬਾਅਦ 40 ਦਿਹਾੜੇ ਲਿਖੇ ਆ, ਉਤਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਘੌਂਸਲੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਵੜਦੇ। ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੀ ਬਲਾਂ ਸਾਡੇ ਘੌਂਸਲੇ 'ਚ ਵੜ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਡੇ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲਾਉਣ ਦਾ ਬੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਸਲੇ ਬੋਟੀ ਫੱਜ ਜਾਂਦਾ। ਲੇਕਿਨ ਸਵਾਲ ਇਹ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਗੱਲ ਹੀ ਨੇ, ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਵੇ, ਚਸ ਨੂੰ ਵੀ ਚਸੋ ਸੀ, ਉਹ ਮੁੜ ਇਤਨੇ ਦਿਹਾੜੇ ਨਾ ਕਾਂ ਆਇਆ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾ ਉਹਦੀ ਮਾਦਾ ਆਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਸ ਮੁੜ ਖਾਧਾ ਕਿਦੋਂ ਹੈ? ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇੰਝ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਮੱਛਰ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਗਲ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਮੱਛਰ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਉੱਡਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਮੂੰਹ ਖੋਲਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਮੱਛਰ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਪਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ 20 ਜਾਂ 40 ਦਿਹਾੜੇ ਅੱਲਾਹ ਰਿਜ਼ਕ ਇੰਝ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਾਂ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਤਾਂ ਉੱਚੀ ਆਖਿਆ ਯਾਰ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਬੰਦਾ, ਇਤਨੇ ਦਿਹਾੜੇ ਇਸ ਕਾਂ ਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਆਈ ਕਰਦਾ ਹੀ ਨੇ। ਕਾਂ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਹੁਣ ਜੁਮਲੇ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਿਆ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਖਣਾ ਨਾ ਪਵੇ, ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਬੋਲੀਆਂ, ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਭਾਈ ਕਈ ਚੋ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਪੀਰ ਭਾਈਓ ਤੁਹਾਡਾ ਢੇਰ ਹੱਕ ਬਣਦਾ, ਜ਼ਰਾ ਕੁਫਲੇ ਮਦੀਨਾ ਖੋਲੋ ਅਤੇ ਮੂੰਹ ਵੀ ਖੋਲੋ ਅਤੇ ਬੋਲੋ ਵੀ ਸਹੀ। ਇੱਥੇ ਸਬਕ ਇਹ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਕਾਵਾਂ ਨੂੰ ਰਿਸਕ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਬਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਦੇ ਸੀ? ਉਹ ਖੁਦਾ ਦਿਆ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀ ਜਨਾਬ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਰਿਜ਼ਕ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਰਿਹਾ ਕਰ, ਤੈਨੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਫਰੰਟ ਸੀਟਾਂ ਵਾਲੇ ਉਹ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀ ਮੇਰੇ ਭਾਈ, ਪਹਿਲੀ ਬਾਤ ਇਹ ਹੈ, ਇਹ ਕਾਂ ਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੈ ਜੋਦਾ ਹੀ ਨੇ। ਕੋਈ ਸਮਝ ਆਈ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ? ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਈ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਮੁਕਰਮ। ਹੁਣ ਆਓ ਜ਼ਰਾ ਅਗਲੀ ਬਾਤ ਵੀ ਆਪਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ। ਦੂਸਰੀ ਮਿਸਾਲ, ਕਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਉਲਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਾਂ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਦੋ ਕੁਆਲਿਟੀਆਂ ਹਨ। ਪਹਿਲੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਉੱਡਦਾ ਹੈ, ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈ, ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਉੱਡਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਇਹਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਇਹ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਉਮਰ ਬਹੁਤ ਲੰਬੀ ਹੁੰਦੀ। ਉਲਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹਜ਼ਾਰ ਹਜ਼ਾਰ ਸਾਲ ਤੱਕ ਇਹ ਕਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਚੋਪ ਤੋਂ, ਜਿਹੜੇ ਚੋਪ ਬੈਠੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹੋ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਨਾ ਵੀ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ। ਆ ਜੀ ਉਹ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਏ ਨਾ, ਜੋ ਜੇ ਦੋ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਹੋਰ ਹੋ ਜਾਣ ਤਾਂ ਜੱਤਾਂ 'ਚ ਮੈਂ ਤੱਕ ਜਾ ਸਕ। ਬੋਲੋ ਵੀ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਾ, ਕਈ ਨੌਜਵਾਨ ਹੋ ਕੇ ਚੁੱਪ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਬੜਾ ਤਰਕੜੇ ਹੋਵੋ। ਸਾਊਂਡ ਵਾਲੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼, ਹਲਕਾ ਸਾ ਸਾਊਂਡ ਖੋਲਦੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਥਕਾ ਹੂੰ, ਆਪਕਾ ਸਾਊਂਡ ਕੀ ਤੋਂ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ? ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਵੀ ਥੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ, ਬਸ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਹੋ ਅਤਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਨੀਵਾਂ, ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਉੱਚਾ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀ? ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਨਾਬ, ਇਧਰ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਗਦੇ ਰਹੋ ਨਾ, ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਾਕੀਆਂ ਦਾ ਮੈਂ ਤਰਲਾ ਕੀਤੀ ਰੱਖਾਂ, ਤੁਹਾਡਾ ਜਾਗਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਕਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਹਜ਼ਾਰ ਸਾਲ ਜੋ ਉੱਡੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਭਾਤ ਕਰ ਜਾ ਸਕਾ। ਗੱਲ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿ ਜੀ ਇਤਨਾ ਭਾਤ ਕਰ ਜਾਵੇ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਜਨਮ ਤੋਂ ਇਤਨਾ ਦੂਰ ਕਰਦਾ, ਅਤੇ ਬੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ 30 'ਚ ਰੱਖੇ। ਔਰ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਦਾ, ਹਾਚਾ ਹੋ ਜੇ 24 ਜਾਣ ਸੁਬਾਨ ਅੱਲਾ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੀ ਹਯਾਤੀ ਜਦੋਂ ਆਵੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖੇ, ਅਤੇ ਮੁੜ ਦੱਸੋ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਨੂੰ ਕਿਆ ਬਰਾਕਾਤ ਔਰ ਇਨਾਇਤ ਔਰ ਨਵਾਜ਼ਿਸ਼ਾਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏਗਾ। ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਬਿਨਾਵਾਂ ਦੀ? ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਨਾਬ, ਆ ਜਾਏ ਅਲਾਮ ਆਜ਼ਮ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਆਪਕੋ ਖੈਰੋ ਬਰਕਤ ਦੇ, ਜਿਉਂਦੇ ਰਹੋ ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਆਬਾਦ ਰਹੋ, ਵਸਦੇ ਰਹੋ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਆਸ਼ਕਾਂ ਨੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਹੈ, ਗੱਲ ਪਸੰਦ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਹੈ ਜਿਉਂਦੇ ਰਹੋ। ਇਹਦੇ ਵਿਖਿਆ ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਾਤ, ਮਹਬੂਬੇ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਆਪਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਮਨ ਸਾਮਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਗਫਰਾ ਲਹੂ ਮਾ ਤਕਦਮ, ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਚ ਰੱਖੇ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਦੇ ਪਿਛਲੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ਼ ਫਰਮਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਇੱਕ ਰਿਵਾਇਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਇੱਕ ਰੋਜ਼ਾ ਛੱਡੇ, ਕੀ ਮੈਂ ਆਖਿਆ, ਇੱਕ ਰੋਜ਼ਾ ਛੱਡੇ, ਸਾਰੀ ਹਯਾਤੀ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖਦਾ ਰਵੇ, ਉਸ ਰੋਜ਼ੇ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਸਵਾਬ ਨਹੀਂ ਢੀ ਸਕਦਾ। ਅੱਲਾ ਇਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਵਾਬ ਅਤਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ, ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਰੋਜ਼ਾ ਨਾ ਛੱਡੇ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ। ਔਰ ਬਸਾ ਔਕਾਤ ਨਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਵਸਵਸੇ ਡਾਲਦਾ ਹੈ, ਬੜਿਆ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਸਾਂ ਹੈ ਤਾਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਜਸਾਂ ਹੈ। ਤੈਨੂੰ ਕਹਿ ਆਖਿਆ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਸੁਣ ਤੇ ਚਸ ਲੈ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਸੂਮੂ ਤਸਿਹੂ, ਫਰਮਾਇਆ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖੋ ਤੇ ਤਰਕੜੇ ਹੋ ਜਾਓ।
रोदा रखने वाला बंदा बीमार होता ही नहीं, तेन क्या आखे बीमार होता भाऊ? सुबह अल्लाह ते आखो क्या यार, जितना पीछे तुरा रश लाई खलो तो थोड़ी आवाज नहीं आती पाई, बोलो च चंगी गल इन्हें। हाँ किसी किस्म की आवाज से आनी चाहिए है ना, भावे जी हो जाइए हो, नहीं तो वजो फरमा रहे आप हजरात, जरा ए खुश होकर गल सुनो यार। माशाल्लाह अल्लाह करीम आपको खैर बरकत दे, इस बात को जरा समझने की कोशिश करो मेरे भीरा जितने बैठे हो, तवज्जो हे सोने वीरां दी, अल्लाह अकबर फरमाया रोजा रखो सेहतमंद हो जाओ। और इतने कोई डॉक्टर बैठा या तुहाडे इलाके च होवे, ए मेरी तरफों जनाब नूं मैं इतनी ज्यादा चैलेंज है, पर मेरी तरफों जनाब की खिदमत विच अर जरूर है, डॉक्टर नूं पुछ लवे यार रमजान शरीफ के चौखे मरीज आंदे आधे अद्धो अद्ध फर्क पै जांदा, क्यों? उदी वजह ए वे रमजान दियां बरकतां दे नाल अल्लाह बीमारियां वैसे ही घटा देंदा है। जो है ना मेरे नबी ने जो फरमाया रोजा रखो तो त्रकड़े हो जाओ, जो आखे आए मदनी माई तो मुड़ मेरे नबी की गल दी अंदर ते सुकम और कमजोरी तो हो नहीं सकती, तवज्जो है। और अगली गल भी सुनिया जरा, ये जेड़ा रमजान शरीफ है ना, ये नीरा इस वास्ते नहीं आया, तवज्जो मैं इधर पूछो रहा इधर, ये पर्चियां ना रहो इधर, लै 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 लै, पर्चियां तुम लिख लेंगे तो हथू पचड़िया नहीं, यह मैं तुम दसा जो मैं मौजू पढ़ता पे बहुत सोना पढ़ता पे, उची बोलो सुभान अल्लाह। मौलवी की तकरीर में गुल करने वाली गल जी मैं परची लिखनी है जनाब, तो तू अपनी मैं महफिल, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मैं क्या तू अपनी महफिल कर ना, उत्थे भर ना मौलवी का 50,000, मुड़ परची नहीं परचा लिख मैं भर के जा, सुभान अल्लाह फरमाओ, ये अज मेरे संगियां महफिल की अज इन्हों रांझा मराधी करके जा सा, हाँ चाह के बोलो, हाँ चाह के बोलो इन्ह सारिया संगियां वास्ते। और एक गल सुनिया जी मैं करता बैठा, मैं एक गल माड़ी तो नहीं ना कर रहा, ये गल बड़ी समझने वाली है, मेरा चन्न नबी पाक ने फरमाया रोजा रख तो त्रकड़ा हो जा सेहतमंद हो जा, डॉक्टर आदि ने इं आता है। और अगली गल भी सुनिया, ये जरा रमजान का महीना ना भाई जान, ये निरा इस वास्ते नहीं है कि तुम रोज़ रखना सवेरे टुकर खाना बंद करो तो शामी खाना तो बस ना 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 ना, सूफिया ने इतने दो गल्ला लिखिया, वह फरमाते ने भाई जान पहली गल ये कि रोजा सिर्फ डेढ़ का नहीं मूह का भी रख है। अच्छा तुसी हुणे रखी बैठे हो रोजा रखण, सुभान अल्लाह, नारा तकबीर अल्लाह, नारा रिसाले रसूल अल्लाह, हैदरी अली अल्लाह मोहम्मद चार यार अल्लाह हु अकबर, माशाल्लाह सुभान अल्लाह। और ए गल सुनया, ए सूफिया ने जेड़ा सबक दिता है, आप सारे सूफिया दे मानी बैठे है ना, जे को मानी नहीं मैनू दसो थोड़ी ओनू भी मंडा, तू मंदा क्यों नहीं सूफिया नूं, लेकिन जेडे मानी बैठे हो तुसी जब सुभान अल्लाह आखनी है, वैसे यार या मेरी घड़ी गलत है या तुहानू को रौला है, मैं बार बार आखना पै रहा है, अजे मेरे को तो 11:30 तकरीबन टाइम होया या शायद 5-4 मिनट उत्ते होए ने, तो तुसी इंज बैठे हो जिवें 3:30 का टाइम होया बैठा हुंदा बड़े, या मैं मतलब मैनू को लगता है को रौला, त्राए वजावणे ने, नहीं नहीं इंशाल्लाह आप त्राए नहीं वजावणे, आप ही नांदे इंशाल्लाह 12 बजा के जा, ते 12 भी जागण आले मैं गल करदा पिया, त्रकड़े होके बोलो जरा सुभान अल्लाह, बार बार मैनू आखना ना पवे, एदे विखिया ए जिहड़ी मैं गल करदा मैं, ई रमजान जिहड़ा आया है ना मेरे भाई, अगर ये कुरान हदीस और सूफिया नू वेख्या जावे उन्हां कमाल कर दे, फरमाया रोजा सिर्फ डेढ़ दा नहीं कि टुक्कर नहीं खांदा पानी नहीं पींदा ते रोजा रखी बना है, ओ फरमाया मेरा चन्न मूंह दा भी रोजा रख है, जेब नू भी डक, एदे नाल लड़ाई एदे नाल लड़ाई एदे नाल पंगा, हट के अपने हत्थां दा रोजा भी रख, ना मिलावट कर ना जुल्म कर ना कतल कर, सारे बोलो सारे जिन समझ आती पई है, फरमाया पैरों का भी रोजा रख, फरमाया कन्ना का भी रोजा रख, मुड़ गाने ना सुन रब का कुरान सुन, ऐ विचले बंदे नहीं बोलते पे जवान बैठे हो, फरमाया कि अपनी अखी का भी रोजा रख, अस अखी नाल गंद ना वेख, या मस्जिद वेख या मां प्यो का चेहरा वेख या काबा वेख या कुरान वेख, तवज्जो है के कोई ना, जज़ाकल्लाहु खैर वासनल जज़ा, तवज्जो फरमाओ तवज्जो मेरे अजीज मेरे भाई मेरे दोस्त मेरे यार मेरे सज्जन, ये रमजान का रोजा जेड़ा ही ना ये अपने मतलब पूरे जिस्म दे आजाद का रोजा होना चाहिए, सवाद तमोड़ आवे ना फिर एदियां बरकत, फिर रमजान का रोजा तेरे चेहरे ते नूर लेके आएगा,
तेरे दिल च सरूर लैके आएगा, तेरे सजदे दे विच लज्जत लैके आएगा। और इत्थे ऐ मैं ऐ हाथ बन्नी बैठे ने, रमजान दा महीना सिर्फ इस वास्ते नहीं आउंदा, इहदे मैं इधर विखिया है, सिर्फ इस वास्ते नहीं आउंदा कि आपां रमजानी मुसलमान बनीए। रमजान हुंदा मसीतां बरियां पईआं हुंदियां, जो ही ईद पड़ी सारे घरों घर तवज्जो तो कोई ना उसी। मेरे भाई तवज्जो मेरे अल रख, बहुत अच्छा मेरे भाई ने मौजू दिता भी साढ़े ने रमजान की तैयारी करवा जा मौलवी। चलो मेरा कोई एक बंदा ही तैयार हो गया तो मेरा हिस्सा पै जाना है। मेरे अजीज मेरे भाई, आप रमजानी मुसलमान नहीं, आप सदाबहार मुसलमान है। गोडे छोड़ो मेरा पुत्र, गोडे चौकड़ियां मारो चौकड़ियां, वाह गोडे फदन आला तो मोबाइल आला बंदा मेरे वारे ही नहीं। मैं तुम दसदा पे ही मोबाइल ये बेगा तो सारे सारे पालो पालो बढ़िया वीडियो मेरी नैट से पईआं ने, हर किस्म की बोली आई तकरीर फकीर नूं आउंदी है। ते हुण जे मैं तुहाडे यार कोल आया एडियां प्यारा नाल तुसां सदिया, मेरे त्रियां भीरावां की सफारत गताई ने मैनूं इहीं दी पंजाली गत्ती ने मैं गलू कढा ही नहीं सकिया। ते बड़िया जे मैं आ गया तां हुण सुभान अल्लाह तां बोलो चाह चाह के साला मदीने जाओ। इस बात नूं समझण की कोशिश कर मेरे भाई, ये रमजान शरीफ का जिहड़ा मुबारक महीना है, ये सिर्फ ये दे विच अपनी मुसलमानियत नहीं जागनी चाहिदी, सारा साल बारह महीने आप मुसलमान रहिए तो मुड़ चा समझी। लेकिन रमजान का कुछ खास निसाब, अपनी अखी का रोजा, जबान का रोजा, कान का रोजा, हाथ का रोजा, पैर का रोजा, सारे रोजे रख है, समझ आ रही? सिर्फ डेढ़ डाला ना, सारे रोजे रख वेखी चा समझी। और दूई गल, रोजे होंगे कितने भला? त्री, हाँ अगे चार साल पिछले उन्नती आते रहे, भाई आ जाता है मोटे मूह वाला तो आके उन्नती चन चढ़ा देता है, साइया इंज का चन झाड़िया दे तारे वे दे वदई ने, जिन्हू समझ आई आ चाह के बोलो आई नहीं स्वाद आया बाबा वेख ला मुड़, यह मतलब मौलवी कोई गल की है, बड़े बोलो तो सही चा गोडे छड़ के। मैनू नहीं पता तुम शेर आए हो, कुत्ते आए हो, बल्ले आए हो, खले आए हो, मैनू ये कोई गर्ज नहीं, मैं या रसूल अल्लाह वाला ही ने बस अल्लाह ते खैर सल्ला। बोलो बोलो लब्बैक लब्बैक लब्बैक। भाजा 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 एडी लम्मी चुम्मी ना लई कर मर रहे, टुर जाओ थे। बोलो सुभान अल्लाह तेरा प्यार दे नाल। बस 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 मेरा चन ओ बा खलो जलीओ जली, मैं आप क्यों बैठा एडी लम्मी चुम्मी नहीं लैनी हूँ, ये मैं आके हाथ में चाक मारू है बड़े तो टुर जा खै रही थे इनू। बोलो जरा सुभान अल्लाह प्यार दे नाल, इस मसले को समझो जरा ग्रामी कदर हजरात। और वैसे भी मैं तुम दसा जे मौलवियों के पीर चुमदे छिड़ते हो ना, हाँ अगर अकीदत है सेहत नीयत है तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन मेरा मशवरा ही कदा याद रख सको मौलवी आया हा जिन्हें साढ़े हाथ चुमदे हो ना कभी सके प्यो दे चुमे ना सटेज तू भी पिछले बंद आवाज नहीं आई है कदी सकी मां दे चुमे, मैं कसम चा के आना तू रब दा कुरान चुम जे वली ना बन जा मैं गल प्यो नाल प्यार कर, मां नाल प्यार कर, रब दे कुरान नाल प्यार कर। असि यकीन अल्लाह ते करो मौलवियां ते पीरां। और हाँ अगर सही उल अकीदा बंदा है सही उल अमल है उहदे हाथ चुमना मना भी नहीं है, बिल्कुल चुम सकदे हो, लेकिन मेरा चन प्यो प्यो ही पीर का चेहरा वेखण दे नाल, मैं नहीं पढ़िया के दा चेहरा वेख सो तुहानू कबूल आई दा सवाब हो सी, लेकिन मां प्यो दे चेहरा वेखण दे नाल है ही। हाँ अगर तू मां बाप का बा अदब है पक्का और मुड़ पीर नू वेना ते मुड़ पीर नू वेखण ते सुल्ताने बाहू आदे ने मुर्शिदा दीदार वे बाहू मैनू लख करोड़ा हज्जा बोल तो सही सुभान अल्लाह। मां प्यो नू पुछदा कोई नहीं है उन्होंने रुसाई वधाई ते पीर दे भांडे भरदा वधाई, मां प्यो की खिदमत करके भांडे भर। ओ कैमरे वाला भमा मैं ना मैं वेखा पिछले साड़ी बिरादरी या किसी होर कंपनी दे पिछा घुमा है ना। बोलो सुभान अल्लाह। हुण जेड़े जेड़े हाथ थले रखी खलोता है मैं शक पऊ ही नहीं, नहीं नहीं सारे अपने बैठन, वाह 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 सारे अपने बैठन, शाबा सुने बार हूं आवाज घट नहीं, ये कैमरा बड़ी उतरी शाबा उदे भी घुमा रहे हैं, हाँ ये आओ वेख आओ मेरा जवान शाबा। हाय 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 हाय
जज़ाकल्ला। को आया सवाद के कोई नहीं आया, समझ आ रही है? रब दा कुरान चुम, वाले दहात चुम, वालदा दिहात चुम, बल्कि कदी ते मां दे पैर भी चुम। हयाती छेक वार ये काम करके देख ले। मेरे नबी ने फरमाया बर्रू आबा अकुम तबर्रू अबना अकुम, फरमाया अपने मां प्यो की कदर कर, तेरे बछड़े तेरी करे सन, जिद ना किती आई तेरी भी कोई नहीं होनी, अपने मां प्यो की कदर की कर। बात बहुत दूर चली गई, मैं चाहता हूं कि जरा वापस पलटे ताकि आपको बात समझाऊं। तवज्जो है मेरे भाइयों की, कोई नहीं है अजय मैं इधर विख्या है सुना, इनशाला तुम्हें सवाद आएगा तो गल ही कोई नहीं, मौजू तुसा दिता है ना, इनशाला चस आएगी और मेरे मतलब का मौजू है ये मैं तुम दसा चाह। रमजान शरीफ का जरा मुकदस महीना है, जो आवे सिर्फ डेढ़ दे रोजे ना रख, अपने आजाद जिन्हों अफाले जवारे आखद इन्ह सारिया का रोजा रख, फिर रब न सजदा कर, फिर तेनू आवे चस है। एक तो रमजान का रोजा इस तरह होना चाहिए, नंबर एक। नंबर दो, तवज्जो मैं इधर करिया जरा, और ये बात बड़ी समझ वाली है, रमजान का महीना सानू डिसिपलन सिखावन आता है। तुम आखो कि बड़ी चंगी जटकी बोली बोल, डिसिपलन नाल बढ़ गए को सानू साडी बोली दस डिसिपलन किश आउंदी है, बोलो तो सही चाह समझ आने, डिसिपलन किनू आ देने अजे आप अपनी बोलीए चाहने टाइम टेबल, या जेनू आप आने भी कोई भी काम होवे ना तो बड़ा वादा घाटा नहीं होना चाहिए, जेड़ा हिसाब किताब और बराबर बराबर नहीं, तवज्जो फरमाई आप हज़रात ने। यह जो रमजान शरीफ है ना, यह साडा हिसाब किताब बराबर करने वास्ते आंदे ने। तुसीं वेखो दमिया पर ठुकर खावना है सारी दिहाड़ी बिल्कुल आराम, असी मुड़ शामी ठुकर खाना, इयो वजह है ना साडे मेदे खराब होंदे ही ने। वो अलग बात है, कई बंदे अफतारी टाइम लगता भी ये दमी है सूठी बना ही नहीं, अजो हिसाब करो ही ने। थोड़ा जा हौसले नाल, थोड़ा जा हौसले नाल यार मेहरबानी की थी करो। उलमा ने यह बात लिखी, डॉक्टर भी जो अफतारी हो ना पहले आराम दे नाल थोड़ा जा पानी होवे और पानी दे नाल खजूर होवे या कोई नमकीन शय होवे, अपने मेदे ते ज़्यादा असर ना पाया करो, थोड़ा जा ये करके, अगरचे बड़ी शिद्दत की प्यास होंदी है भुख भी आती है, थोड़ा करके नमाज पढ़, नमाज तो बाद फिर थोड़ा जा खा लै, उस तो बाद फिर थोड़ा जा रेस्ट कर, फिर जो ईशा का वुज़ू करे मुड़ थोड़ा जा शाय खा लै। तवज्जो है ना, एक बार जो खाना तो बाद बंदा त्रावियां तू बाद आखे मई तू तो हड़ींदा ही नहीं, तो पहलू बंदा थोड़ा जा खावे, मतलब है डिसिपलन सानू सिखावे नमदा। तवज्जो है कोई नहीं, और जरा दमी नाल बंदा ठुकुर खाता है, नबी पाक ने इरशाद फरमाया सहिरू फइन्ना सुहूरकुम बरकतुन, फरमाया सारी कीती करो सहरी ना छोड़िया करो, क्यों? फरमाया सहरी दे विच अल्लाह तुहाडे वास्ते बरकत रखी, सहरी दे टुकर दे विच भी अल्लाह बरकत रखी हुई ने। ग्रामी कदर हजरात, ये सानू मतलब साडा जिहड़ा हिसाब किताब है ना वह भी सिखावण आउंदा रमजान। और तुसीं वेखो एक टाइम रोज़ा असी रखना है, दूए टाइम असी खोलना है, उस तो बाद नमाज़ां दी पाबंदी है, उस तो बाद फिर तुसीं वेखो साडे काम काज के अंदर भी म्याना रवि आ जाती, असी आने धुप्प च नहीं निकलना, बस ए दो घंटे काम, दो घंटे छुट्टी, मुड़ दो घंटे काम, उस तो बाद खत्म। इस तरह ना मुड़ तुहाडी तबीयत विच ख्याल आता कि यार फलाने बंदे दे नाल गल बात है, चलो ठीक है रमजान है मैं माफ चकीता, वह भी आता चलो इस कीते तो बड़ो मैं भी चकीता है, मतलब रमजान शरीफ तो साढ़े बड़े बड़े टंके ला जाए नहीं ना फरमाई यार। ग्रामी कदर हजरात, ये बात अपने जहन के रखो, लेकिन जी मैं बात करता पिया ना उस बात पर आ जाओ, रमजान ना आप भी को अपना टाइम टेबल सैट करिए, अपन कोई गल् सैट करिए, रमजान के रोज होने 3 हूँ 29 वाला चंद तो चढ़ता नहीं, खुदाऊ चढ़े तो मने सा है ये नहीं चढ़ा सकते, ये तो आप तारे वेदे वधे ही ने, यह मैं तुम दसी खलोता ही ने। अगली गल भी सुनया है, 3 रोजे होने ना यार इंज कर, अब मेरा बिरा बैठा है थोड़ा जा गौर करी, 3 रोजे रखने की नीयत भी कर, भी आख भी 3 सिपारे ने कुरान दे, नहीं आवाज जिम्मे आनी चाहिए ना पीर भाई मोड़ चुप करके बैठा बोल तो सही चा मदीने जाने, 3 रोजे होने ही ने आखे जिया, तो मैं क्या 3 सिपारे ने, अज थी बैठा नीयत तो कर, रोजाना तो 1 सिपारा पढ़ बल्कि नीयत कर, भाई तराबियां च भी सारा सुन सा, मौज भी खोल के पढ़ सा, डबल कुरान हो जावे ते मुड़ चस आवे तैनू ईद पढ़न दी ते मुबारक देवन दी भी ते लमण दी भी। तवज्जो शवज्जो है कि कोई ना, अपने रमजान की तैयारी इंज कर मेरा चन, कोई अपना निसाब सैट कर और नाल ना आई तू अपना जहन बना लै, यार सारा साल सुस्तियां रहा, उठी बना तो रब्बू आंदा है,
तहज्जो ती पढ़ सक। सुभान अल्लाह। नहीं तवज्जो फरमाई यार। सुभान अल्लाह। और आपनों पता है तहज्जो दिया गाड़ तू गाड़ दो रकातन थे वाद तू वाद आठ रकातन है नहीं बात है। नहीं तवज्जो फरमाई तहज्जो दिया रकातन तो ये तहज्जो भी पढ़ है दो रकातन रोजाना दिया पढ़ हदीस दे लफ्ज़ ने फरमाया जिहड़ा रातां नूं इबादत करदा है ना दिहाड़ी अल्लाह सारे नूं दसदा है। अल्लाह दसदा है किवें फरमाया दा मतलब यह है जिहड़ा रात अल्लाह की इबादत करता है ना अल्लाह की बारगाह झुकदा है सजदे करदा है अल्लाह उहदे चेहरे नूं नूर ईंदा देंदा धम्मी बंदा जिहड़ा वेखण वाला आहदा यार आ है नूर ना साबण दा ही ना किसी करीम दा ही ना सुरखियां पाउडरां दा ही ए सजदे आंदा ही। सुभान अल्लाह। तवज्जो नहीं फरमा रहे आप हज़रात हां इस वास्ते मेरा चन्न है तहज्जुद भी पढ़िया कर अज कोई निशाब आप सैट कर लीए ना थोड़ा जहा तवज्जो है और नाल अगर एतकाफ हो एतकाफ मुड़ दावत इस्लामी आलिया च हो इंशाला दां दिहाड़े तेन अद्धा मौलवी तो बने छण चा मैं सही दसदा पिया ही ने तो कुछ ना कुछ तुसा ये मरकज के नाल राबता करके यार एतकाफ बह रहो अज इतने छोर वध्यो डिग्रिया चाई वध्यो मैं नौकरी लग सा ये दुनियादारा का नौकर बनना है कभी सरकार का नौकर ही बन के वेख लाए पड़िया मेरा काम है मशवरा दे के जाना अमल करना ना करना तेरी गल असा तेन राह विखाई जाने हैं तो क्या मैं उम्मीद करा कि रमजान आप इस तरह गुजारांगे और नाल जितने मेरे भीरा बैठे तो मैं एक हदीस सुनावा वयमना उनल माउन की तफसीर के अंदर काजी सनाउला पानी पत्ती तफसीर मदरी के अंदर लिखे है हजरत अम्मा आयशा पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हदीस नु रिवायत फरमाइंदियां ध्यान रखो सारे छोटे वड्डे बुढ़े जवान पुराने मेहमान सारे फरमाया जिसले कोई पानी मंगे तो दिव्या है चाह जिसले कोई लून मंगे तो दिव्या है चाह तो जिसले कोई आग मंगे तो मुड़ दिव्या है चाह इनकार ना करिया है जदों हजूर ने यह फरमाया तो माए शफाक फरमान लगियाँ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजूर ये इरशाद फरमाओ भाई आए पानी तो आग तो लून तो ये एवं साधा जी छइया कच मांगियां भी कोई नहीं आम जइया तो आप फरमा रहे हो कि यह भी दित्ती करो तो ये उत्ते भी कोई सवाब शबाब है मेरे नबी ने फरमाया हाँ आयशा इस पर भी सवाब होता है। ये मजे ने बना रहे रमजान अवाड़िया गवाड़िया ध्यान भी रखना ही समझ आई है और यह मैं तुम दसना अगे मैं क्यों ये गल करता पाया ग्रामी कदर हजरात पहले अधीश सुन लो फरमा जे ले कोई पानी मंगे तो जेड़ा उन्होंने पानी च दे मेरे सोने नबी ने फरमाया अल्लाह इतना सवाब देता है जितना एक जान जिंदा करने का सवाब आता है पानी पिवाया कर पानी पानी तू ना डकया कर नलके दी हाथियां काट लैण आ लिया बैठे तो कोई ना उसो मैं भी इस मुआशरे का हिस्सा मैं जानना किसी गरीब नू कोई पंप लवा दे कोई नलका लवा दे और किसी गरीब वास्ते को पानी दे इंतजाम कर रो मेरा मांगा और मेरा सोना और अगर जान की अमान पाऊं तो एक छोटी सी बात और कह सकता हूं ए जड़े जिमीदार भीरा बैठे हो एक एक मिनट से लड़ दे हो कई मरेंदे हो टुक्या छड़ देंदे हो हया करो हया बहना भीरावां दे नाल भी लड़ दे हो अवाड़िया गवाड़िया दे नाल भी लड़ दे हो उत्तू कसमा चाह दे हो मैं हूँ जियो ना रला के आया मैं क्या केड़ी जियो जे लेखो लोहार चा मरी पई हुंदी तू जियो आखी जाना उत्तू तू आ गया जनाब बहना भीरावां दे नाल लड़ना तेनू खैर ते है पाणियां ते लड़ाइया हो आदा मैं तेनू नहीं मिंट देना तेनू नहीं देना मेरे जुमले का वजन हो तो बोली नहीं तो मुड्डू ना बोली मैं क्या टुक्के च खलो के हुसैन का नौकर बनिया कर यजीद का बच्चा ना बनिया कर जेदे अपने हाथ में चाके बोले दूए ने छुट्टी एक एक मिनट लड़ दियो गोले हो छे छे साल परचे भुगत दियो बोड के ना उम्र दे चलिए यार तुसा सुनो बोलो तो सही ना भैया केड़ी गल बोलो सारे आ चा के दराही सवाद नहीं पिया आउंदा उच्च बोलो अगली बार समझा ली प्यार तेन ये कोई नहीं पता ना उस भावे मेहनत रहा वादू ला लिया राती जे झूआ पै गया तो सारा मोड़ निकल जाना ही मोड़ सुक्का ही राती हो सकता है मीह वसे ते अल्लाह तेरी मोड़ चा भरे तवज्जो नहीं ना फरमाई यार आप हज़रात ने मेरे भाई इस वास्ते सानू वक्त का यजीद नहीं बनना चाहिए सानू वक्त का हुसैन का नौकर बनना चाहिए पांच चार बंदे हाथ नहीं चाहे मैं लगता सलाह नहीं बनी जे बोलिया करो खुदा मदीने लै जने
फरमाया जले को पानी मंगे दिता कर पर पानी पिवाया भी कर। सुभान अल्लाह। और दूसरी गल फरमाया जले को लून मंगे वो भी दे छुड़िया है। छोटा जी शायद लून हजूरे दा चोखा सवाबे। बोली समझ आती पई? थोड़ी मैनू नहीं पई आती। सुभान अल्लाह। चुकन बारह वजू हैं मेरे उस्ताद जी अलामा सिद्दीक साहब रहमतुल्लाह फरमाते होंगे जेले राती बारह बजे दिन महफिल च अल्लाह दे प्यारे आसमाना ते सितारे हुण वेख लैने सितारे ते हिन प्यारे केड़े केड़े हुण जरा जाग के बणा है ना बारह घड़िया ते वजण मुंहां ते क्यों वजण अजे तवज्जो करे सो जरा और ये बात बड़ी समझण वाली है जिहड़ी मैं जनाब की खिदमत विच फरमाया लूणी दी ब्याह हजूर है लूण दा चोखा सबाब है। मेरे नबी जरा जवाब दिता दिल दिया कन्ना नाल सुन इन्ना नाल सुनदा रहा ना अज अतारी नू एदे नाल सुन। मेरे नबी ने फरमाया जेड़ा बंदा किसी नू लून च देवे जितनी दिहाड़े तक उस ते सालन पकदा रहा सी अल्लाह सालन नू खैरात करन दा सवाब तुहानू अता। एक काजी सनाउला पानीपति हदीस लिखी है बकायदा। इस तरह मेरे नबी सोने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कोल पुछया अम्मा आयशा हुजूर आग देवण ते भी कोई सवाब है? फरमाया हां हे चोखा। फरमाया जदन तयो आग बखदी रासी टुकर पकदे रासन फरमाया सारे टुकर नु खैरात करन दा सवाब आग देवण वाले नु अल्लाह ता। सुभान अल्लाह। लेकिन रुक रुक मैं तुहाडे नाल गल करूंगा। ये जेड़ा लून है ना अगर कोई मंगे ते उनु देना है ऐ लै लून ऐ कौली जेड़ा भी वह भर के देवे चा प्लेट या छापर लून देना है वो दिया बोटियां करके लाना नहीं। समझ तो गया ही हो सुभान प्यार मुहब्बत दे नाल रिया करो यार। मैं बूटियां करके मैं तो लून ले सा मैं क्या पुत्र शुगर हो जानी है या ब्लड प्रैशर हो जाना है बंदे का पुत्र बन जा चंगा रासे अपने कद तू बड़िया गल्ला ना कीतियां कर मेरा अल्लाह नाराज होंदा ही कदी जोड़िया गल्ला ना करे लून मंगे चुप करके दे दे बल्कि उन्होंने आंदा शुक्रिया अदा किया कर पढ़िया आंदा तू लोड़ हो मुड़ भी आवे मैं बैठ असा तो अगलिया लून लेने आए गल करके जो लून लैने ना मिर्चा भी लग जाए ना बैठे सानू थोड़ा जा ध्यान करना चाहिए मैं झटका माहौल है झटकिया गल्ला समझाइंदा पिया। इसे तरह आ जी आग आग का मतलब के वह बड़े पिछले जमाने चाहे डबिया छबिया कोई ना होंगे तीलिया मीलिया तो इो अंगारे लैके तो मुड़ो उत्ते काक्षाख रख के बखाइंद अपना टांगा ढेर रखते हैं यही मतलब आ बई अगर किसी की आग मुक गई है तो उन्होंने को अंगारा दे चाह ताकि वह भी अपना टुकुर बनावे पुराने या घर वाले वास्ते ये मतलब आग देव का आए मैं हाथ जोड़ी बैठे ने मेरी गल का मुल गत्ते भाइया जे समझ आए आग चुले वास्ते देनी है पूरे जुगे नू नहीं लाउणी जी को गल समझ आई है मैं की आख्या है सिर्फ चुले खन पूरे जुगे नू नहीं साड़ना आखे कि मैं कह यो तीली ना लामी के प्यो पोत्र नाल ते पोत्र जे प्यो नाल ते नौ सास नाल ते सास नौ नाल ते सारे डांगो डांगी तू तो एक तीली लाई बढ़ के मरनी सारे लड़ते भाव खुदा दा खौफ कर आग देवनी है चुले वास्ते लेकिन आ मैं हाँ अतारी ते हजरत अतार दा हम नौकर ते आला हजरत दे दर दा मैं सग गौसे आजम दा मैं अदना गुलाम हाँ मेरी गल सुन ए मेरे अतार दे लगे रंगे नहीं ए गल सुनी जे समझ आवे ता ओ मेरा भीरा मेरा सज्जन मेरा बजुर्ग ये जड़ी अग ना अग ये मैं तुम्हें एक मिसाल दे नाल समझाई जावां कदा याद करे से जुगे नू नहीं लाउणी चुल्ले वास्ते देनी तू सब वेखो आ सीटा की डब्बी मैंने एक बंदा आखी उस्ताद जी 500 टप गए मैं मेरे पर 1000 टप्पे मैं कड़ा पीनी मैं मसला ही कोई मैं मसला ही कोई अपना अंदर ही साड़ दे दरूद पाड़ के अंदर ठार आवाज मठी है छोरा टोपी आया बोल गोडे छड़ के आपनू नहीं आपनू नहीं आप तो बड़ी मुहब्बत ना आ पिछले बंदे मैं आता पिया जितनी तवज्जो नाल सुनते पे नहीं और बंदे सानू कदी कदी लभदे मैं ना दरूद पढ़ के अंदर ठार तू साड़ी जाना है चलो मुड़ भी नसीब होनी 500 की डब्बी हा वो जी गोड फलाय के पता नहीं कि बला आती आखिर 500 टप्पी बदी गोल जी भी है मगरू लवे 500 टप गई आखिर हा मैं क्या उरा मेरी गल सुन मैं क्या मैंने एक गल दस इतना महंगा कम क्या मैं क्या जी डब्बी है जजाकल्ला अल्लाह आपको खैरों बरकत दे सुने आज झटके माहौल गल समझा रहे है जी डब्बी है डब्बी अतीलियां वाली ये कुछ
सवा सौ डेढ़ सौ तीली ती होंगी अखे हाँ तो मैं आख्या ये कितने सौ दी अखे लाइ किड़िया करे ना समर साहबा अगे वो रुपये दियाँ पाँच जान तुम पंजा की एक हो गई बस इतने मैं कह बस तुहाडे इलाके ची यो रेट ये मतलब मैं पाकिस्तान ही बैठे रेट का मतलब ठीक है मैं पाकिस्तान ही बैठा अच्छा मैं इधर वेखे पीर भाई तरकड़े हो गया तरा आजम भाई आप दी भी तवज्जो यार हार शाय मांगी हो गई डब्बी पंजा ते खलोती पंजा दी सोर दी टाफी नहीं बल्कि पंजा दी हुण तपाल चमाट ही नहीं खांदा हुण दा नहीं हुणा दा भी दे या पंजा दे इन्ये लेकिन सवाल है डब्बी थाई क्यों या खेद मैनू नहीं पता मैं कह जुमला सुनी जे समझ आवे तो मुड़ बोलना ही मैं कह पोतर जेड़े आग लाउंदे ने उहनां दा कदी मोल नहीं वधदा हुंदा अगर तेरी तबीयत दे अंदर आग लामना है और तेरा मोल नहीं बदना लानता बसनिया ने जे अपने हाथ न चावे दूसरे बंदे की लोड़ ही कोई नहीं जान की अमान पाऊं तो एक बात कह सकता हूं तवज्जो मैं इधर अल्लाह अकबर इधर मैं इधर विख्या है ऐसा है ना रमजान शरीफ जो होता है बड़ा शौक चढ़ जाता साढ़े बेलियां अफतारी करानी है जानकी अमान पाऊं तो ये जे अफतारी ते होंगे ना रोज़ रखे होंगे कभी मैं इजाजत हो सारे को कुरान चवाव सदना तो तू मुड़ मैनू कोई नहीं आज तो मैं मैड़े मार के जा समा तुम दसता पी ने अल्लाह अकबर और मेरे भाई इन्हें मैं फिक्री गल की है तुहाडा मुस्कुराना निकलिया है अच्छी बात है चलो गल नूं तुसी अच्छे तरीके दे नाल समझ जाओगे भाई जान जिन्हां नूं तुसी सदे साड़ियां अफतारियां ही आए कौन है जी एम पी एस आए चेयरमैन चेयरमैन वो आ जाता आके बह जाते सारे लाइना बना के बैठे आए चाचे दिया गुरा चाचा शूगर का कुटे होया उस भैनू नहीं रखे होया मेरे भाई मैं तुहानूं इक्को गल करां पूरी गली दे विच कोले वधे होंदे ने त्रियां चौं बाणां दी जुत्तियां सड़ जांदियां ने जे मींह आवे ते कोले पूरी गली च हर घर च वड़ जांदे ने वी फलाणे दी अफतारी दियां है कोतरोई ने थोड़ा जिहा यार गली दा ध्यान रखो गवाटियां दा ध्यान रखो बच्चियां दा ध्यान रखो यार ये जिहड़े तू खर्चे करदा पिया ना जिहड़े आए ने इन्हां दे विचों ज़्यादा तो ज़्यादा 20% बंदियां रोज़े रखे बाकी सारे लंगर उजार पार्टी है जी बहुत मैं तुम पहलू अई हाथ बनने आई मैं जान की अमान पाऊ तो बात करूंगा कि विख्या मेरा चन इो जी दो देगा बनाया नहीं ना 8000 की एक देग हो 16000 आई यकीन कर 16000 के त्रियां घर का राशन आ जाना उन्ना गरीबा का जेडे रोजा भी रख सैन तो तेन दुआवा भी दे सैन यार इंज क्यों नहीं आता यार तू ना अफतारी करा तू इको बंदा रख उन्होंने आखा है सारे रोजे मेरी तरफों गरीब भी खुश हो जासी रब भी राजी और सारे मसले तो भी असी बच जसाए समर साहब गाल तो ठीक है मुड़ नाक नहीं रही मैं क्या मुड़ हूं सीधी पहलू तेरी कुआड़ी नाल नाक न लावा ना हो सी ना तेन जलील करे सी खैर तो है ही मेरे मुर्शिद गिरामी सईदी अमीर आहले सुन्नत हजरत अलामा पीर मुहम्मद इलियास अत्तार कादरी आप फरमाते ने सारी हयाती नाक को देखते रहे कभी मुस्तफा की जात को भी देख लेते यार थोड़ा जा ध्यान रखो अपने गोराबा का अपने अजीजा का मेरे नबी सोने फरमाया जेड़ा अपने अजीजा के खैरात करे अल्लाह दोहरा सवाब दें दे ने किवें फरमाया एक अजीजा देवन का दूआ खैरात देवन का अपने रिश्तेदारों ध्यान देख्या करो गरीबा वेख्या करो
ਸਾਡੇ ਹਾਂ ਬੜੇ ਅਜੀਬੋ ਗਰੀਬ ਰਿਵਾਜ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਬਹੁਤ ਨਕਸ਼ੇ ਆਏ ਖਲੋਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਜੋ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਮਝਦਾ ਸੀ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਆਪ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਕਿਆ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਕਰੇ ਸਾਂ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਪਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਸੋਏ ਸਬਕ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਭਰਾ ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ। ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ ਹੁਣ ਆ ਜਾਓ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਗੱਲ ਚੱਲੀਏ, ਤੈਨੂੰ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਸਿਰੇ ਲਾਈਏ ਨਾ ਜੀ। ਜਿਹੜੀ ਬਾਤ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈ, ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਇਹਨੂੰ ਨੇਕੀਆਂ ਦਾ ਸੀਜ਼ਨ ਸਮਝ ਕੇ ਅਸੀਂ ਨੇਕੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਮਾਈਏ। ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ? ਔਰ ਫਿਰ ਆਖਰੀ ਤਾਕ ਰਾਤਾਂ, ਬਿਹਤਰ ਇਹ ਹੈ ਅਗਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਤਾਕ ਰਾਤ ਮਿਲ ਜਾਵੇ, ਉਹ ਬਰਕਤ ਵਾਲੀ, ਉਹ 21 ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਉਹ 23 ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਉਹ 25 ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ, ਉਹ 27 ਵੀ ਹੋ, 29 ਦੀ ਰਾਤ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਮਿਲ ਜਾਵੇ, ਸਿੱਧੀ ਅਤੇ ਸਾਵੀਂ ਗੱਲ ਲਈ ਇਹ ਤਕਾਫ 'ਤੇ ਬਹਿ ਜਾਓ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਅਤੇ ਖੈਰ ਸੱਲਾ ਅਤੇ ਇਧਰੋਂ ਇਹੀ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਇਤਕਾਫ 'ਤੇ ਬਵੇਂ ਆ ਛੋਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮੋਬਾਈਲ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਨਾਲ ਨਾ ਰੱਖੇ, ਇਹਦਾ ਬੇੜਾ ਠਿੱਲੇ ਨਾ ਨਿਮਾਜ਼ਾਂ ਦਾ ਸਕੂਨ ਰਹਿਣ ਦਿੱਤਾ ਸੂੰ, ਨਾ ਜਨਾਜ਼ਿਆਂ ਦਾ, ਨਾ ਮਹਿਫਲਾਂ ਦਾ, ਅਤੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਵੀ ਤੰਗ ਹਨ। ਉਹ ਬਸ ਔਕਾਤ ਪਿਓ ਵੀ ਯਾਦ ਹੈ ਬੜਿਆ, ਕਿਹੜੇ ਪਿਓ 'ਚ ਬੜਿਆ ਬੈਠਾ, ਕਾਈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਾ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹੀ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ ਨੇ, ਨਾ ਮੋਬਾਈਲਾਂ ਤੂੰ ਜਾਨ ਛੁੜਾ, ਇਹ ਮੋਬਾਈਲ ਵੇਖਣ ਦੇ ਨਾਲ ਤੈਨੂੰ ਸਵਾਬ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ, ਪਿਓ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਣ ਦੇ ਨਾਲ ਸਵਾਬ ਆਉਣਾ ਹੀ ਤੈਨੂੰ। ਮੈਂ ਦੇਸੀ ਮਾਹੌਲ 'ਚ ਗੱਲ ਸਮਝਾ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈ, ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਇਤਕਾਫ 'ਤੇ ਬਹਿ ਜਾ, ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦੀ? ਔਰ ਹਰ ਰਾਤ ਇਬਾਦਤ ਕਰ ਯਾਰ, ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਲੈ, ਖੈਰ ਹੈ ਤੇਰੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਵੀ ਆ ਜਾਣ ਤਾਂ ਦਾਦਾ ਰਾਤ ਲਾਹੌਰ ਹੀ ਚੱਲ ਕੇ ਰਹੇ ਹਮਨਾ ਯਾਰ, ਪਰਚੇ ਆਉਂਦੇ ਮੈਂ ਮੁੜ ਕਿਸੇ ਦਾ ਤਰਲਾ ਕੀਤਾ, ਹੋਸਟਲ 'ਚ ਹੋਟਲ ਲੈ ਲਿਆ ਯਾਰ, ਇੱਥੇ ਮਸੀਤ 'ਤੇ ਪਾਉਣਾ ਹੀ, ਟੁੱਕਰ ਵੀ ਸਵੇਰ ਸ਼ਾਮ ਢੀਣਾ ਹੀ, ਇੱਜ਼ਤ ਵੀ ਤੇਰੀ ਪੂਰੀ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਵੀ ਕਰ, ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਯਾਦ ਵੀ ਕਰ, ਆਪਣੀ ਨਿਗਾਹ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਵੀ ਕਰ, ਅਤੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀਆਂ ਆਖਰੀ ਰਾਤਾਂ ਦੀ ਬਰਕਤ ਵੀ ਲੈ। ਕਿਆ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਕਰ ਸਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ ਸਾਂ ਗ੍ਰਾਮ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਤਕਾਦ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕੁਛ ਗੱਲਾਂ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਦੇਵਾਂ। ਜਾਗਦੇ ਬੈਠੇ ਤਾਂ ਸੁਣਾਵਾਂ ਚਾਹ ਮੇਰੇ ਭਾਈ, ਇਹਦੇ ਵਿਖਿਆ ਹੈ, ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਕੀਦਾ, ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਮਲ। ਅਕੀਦੇ ਨੂੰ ਈਮਾਨ ਆ ਦੇਈ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਅਮਲ ਹੈ ਇਸੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਹ ਮੁਆਮਲਾਤ ਔਰ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਔਰ ਸਜਦੇ ਔਰ ਇਬਾਦਤਾਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੀ ਨੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ। ਅਕੀਦਾ ਜਿੰਨੀ ਤਰ ਠੀਕ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਸਾਡੇ ਅਮਲ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਸਵਾਬ ਮਿਲਣਾ। ਔਰ ਇਹ ਯਾਦ ਰੱਖ ਲਓ, ਅਕੀਦਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਜੰਨਤ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਦੋਜ਼ਖ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਨਸ਼ਰ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਤੇਰੇ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਇਹਨਾਂ ਅਕੀਦਿਆਂ ਨੂੰ ਬੋਲ ਲਓ ਛੋਰੋ, ਬੋਲ ਲਓ, ਖੈਰ ਹੈ, ਕੁਝ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਬੈਠਾ। ਜਜ਼ਾਕੱਲਾ ਜਜ਼ਾਕੱਲਾ, ਬੈਠੀਏ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼, ਇਹ ਨਾਰਾ ਬਹੁ ਲੰਮਾ ਹੈ, ਤੋ ਬਰਲ ਇਤਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਹੀ ਕਾਫੀ ਹੈ। ਔਰ ਵਾਕਿਆਤਨ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਵਕੁੱਲੰ ਬਾਅਦ ਅੱਲਾਹੁਲ ਹੁਸਨਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਨਹੁਮ ਵਰਦੂ ਅਨ, ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ, ਅੱਲਾ 'ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਸਾਰੇ ਜੰਤੀ, ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ 'ਤੇ ਖੈਰ ਸੱਲਾ। ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਾਤ, ਇਹ ਹੁਣ ਮਸਲਾ ਜ਼ਰਾ ਸਮਝਿਆ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਆਪ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਪਿਆਂ। ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਰੂਰੀ, ਇਹਨੂੰ ਆਖਦੇ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰੀਆਤ ਦੀਨ, ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੂ ਕੀਤੀਆਂ, ਕੀ ਆਖਦੇ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰੀਆਤ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਣੇ ਅਕੀਦੇ ਉਲਮਾ ਕੋਲੋਂ ਸਮਝ ਕੇ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣਾ ਔਰ ਉਸ 'ਤੇ ਕਾਰ ਬੰਦ ਰਹਿਣਾ, ਕਦੀ ਵੀ ਨਾ ਬਦਲਣਾ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਕਾਮਿਲ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੀ ਨੇ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਸ਼ੈਅ ਦਾ ਬੰਦਾ ਮੁਨਕਰ ਹੋਵੇ, ਇੱਕ ਜੁਜ਼ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਹੋਵੇ, ਬੰਦਾ ਕਾਫਿਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਹਰ ਸ਼ੈਅ ਨੂੰ, ਪਰ ਨਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਜਬਰਾਈਲ ਹੈ ਜਾਂ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਹੈ, ਜਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਮੈਨਸ਼ਨ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਾ ਰਾਸੀ। ਆਖੇ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਸ਼ੈਅ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਲੇਕਿਨ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇੱਕ ਆਇਤ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ, ਕਾਫਿਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਹਰ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ, ਅੱਲਾ, ਰਸੂਲ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ, ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ, ਜੰਨਤ, ਦੋਜ਼ਖ, ਹਾਸ਼ਰ, ਨਾਸ਼ਰ, ਕੁਰਾਨ, ਹਰ ਚੀਜ਼, ਹਰ ਪਹਿਲੂ ਦੇ ਇਤਬਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਈਮਾਨ ਰੱਖਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀਆਤ ਦੀਨ ਹੈ। ਔਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵੀ ਛੱਡੋਗੇ ਫਾਰਿਗ ਹੋ ਜਾਓਗੇ। ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰੀਆਤ ਅਹਲੇ ਸੁਨਤ, ਵੀ ਬੰਦਾ ਸੁਣਨੀ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਸੁਣੀ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ, ਤਵੱਜੋ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਕਰ, ਤਵੱਜੋ ਤਵੱਜੋ, ਇਹ ਗੱਲ ਬੜੀ ਟਾਪ ਦੀ ਸੁਣਦਾ ਪਿਆ, ਸੁਣੀ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਨਬੀਏ ਪਾਕ ਦਾ ਇਖਤਿਆਰ ਮੰਨਣਾ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀਆਂ ਗੁਲਾਮਾਂ ਨਾਲ ਤਕਰੀਰ ਕਰਦਾ ਬੈਠਾ,
हजूर दा इख्तियार मनना भी जरूरी है, नबी पाक दा इल्मे गैब मनना भी जरूरी है, नबी पाक नू अल्लाह दी अता दे नाल ए मनना भी जरूरी है कि अल्लाह ने आप नू बशर भी बनाया है ते नूर भी बनाया है। ए नबी पाक दे बारे अकीदा रखना साडे वास्ते जरूरी है, समझ आ रही है। और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह दी अता दे नाल नेमत अता करदे ने, ये साढ़े अकीदियां दा हिस्सा है। जिहड़ा ये अकीदा ना रखे वह कदी सुन्नी हो सकदा। और अगली बात भी सुनिया, सिर्फ इतने नहीं, इस तू बाद सहाबाए कराम की वारी आवे तो सारे सहाबा जंती मनना। बोलो बोलो बोलो, मुंह खोल के बोलो, खैर है बारह बज गए, कोई मसला ही नहीं, मुंह आते ना बजन, बोलो इन्हों सारे जंती मनना। बोलो तो सही होया, नेंद्रा आई बजो, शेखुपुरा आ गया, शेखुपुरा आ गया, पोत्र बोल तो सही, हाथ चाके सुभान अल्लाह मदीने जा, आए हाल ही वेखला बड़िया, आ खुदा मदीने ले। अच्छा ये भी सच्चे ने भी घंटा हो गया, हूं बस भी कर रो, मैं तो पढ़ूंगा पर इन्हां दे जनाजा तो नहीं पढ़ना, बड़े तकरीर कहीं बोले सिण तता है, बोलो बड़ा हाथ चाके सारे, तू था सारे ढिले पै बैठे हो, वाह भाई वाह, पढ़ा हूं के खुदा दिया जागण तो मुड़का चा पढ़ा, नहीं तो मैं तो चार तकबीर तो मोही ना आले पास तो मोहन जुड़ गए, कौम थोड़ी गई थक है, गई थक है, मैं तुम दसा थोड़ा वैसे मौजू आना 9 बजे तकरीर होंगी, मुड़ तुम सवाद आवे, चलो खैर बा वेख लें, आए बार बार आखना पिया तो मुड़ आखिर उदावा ना तुम पता ना जरे मौलवी गड्डी दे, लेकिन बुले सो तो मुड़ चलो चलो खैर बहरल आ जाओ इतना जितना बोले हो ये तो बनता है कि 5 मिनट लाव अगला मोड़ डिठी जा सी ए वेख्या मैं इधर मेरे अजीज भाई तमाम सहाबा इकराम नू जन्नती मनना यह जरूरियात आले सुन्नत दे विच है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दी उम्मत दे विच जिहड़े कामिल लोग ने तवज्जो करो, नबियां तो बाद इस कायनात दे विच सब तो अफजल हजरत अबू बकर सिद्दीक दी जात है, समझ आ रही है मेरी बात दी, जिस बंदे का यह अकीदा ना हो सुन्नी नहीं, पीर है तो वो बैत नहीं कर सकते, मौलवी है तो पिछु निमाज नहीं आती, इस मसले को क्या लोग तमाशा बनाए हुए है। अच्छा तबसरे वो करते ही ने जिन्हों पता अपने पड़दादे का भी कोई नहीं, तबसरे वो करते दर्द इस मसले से किसी को खुरक आती पई है तो मेरे ना गल कर ला, मैं रात रात नू तैयार हाँ, बाद च नहीं किसी आखना हमने तो बात करनी थी, हूं मैं बैठा कर ला खुल के जी करनी है, बोले च ना रमी, नबिया तो बाद इस कायनात में सब तो अफजल अबू बकर सिद्दीक है, और हजरत अबू बकर तो बाद हजरत उमर है, हजरत उमर तो बाद उस्मान पाक, और उस्मान पाक तो मार मेरे काबा दिल की बलाए जा मौला अली है। हाचा के बोलो, हाचा के बोलो सारे, लोग तमाशा बनाया जी, ओ जी मैं एक जगह तकरीर की थी, अजे विख्या है ए भी सुन लो, तुझे तो कुछ भी नहीं, मैं तुसा वीडियो तो वेदना सानू बड़े बड़े बंदे वलन की कोशिश कर दें, मैं कहा वाह भाई वाह बंदा हो साई वाले तेरे काबू आ जाए तेरी बोल, पर बंदर हो तेरे वर्गे मैं 100 वेखे हुए ने, बोल टोपी आ मदीने मान के खड़ी में, मैनू एक बंदा मैं तकरीर की थी, एक बंदा हजूर वो तो बात ठीक और समझो एडा मौलवी ने कड़ा बोल रहे हैं, अच्छा वो बात ठीक है लेकिन हमारा दिल नहीं मानता, मैं कहा तू दिल बाहर काट, मैं चौके च रख के लित्तर मारा, अब बेगैरता तू क्यों नहीं मनता जब मौला अली मन गए तेनू के मसला है, हाथ उठा के बोले जो सुन्नी बैठा हुआ है, मेरे दिल नहीं मानते अकीदे दिला से बनते, अकीदे दिलां ते नहीं बनते, अकीदे 1400 साल से तय शुदा है, बेशक बेशक, और इतने यकीन करो जिस दिन साढ़े पीर सिद्ध हो गए गल हल हो जाएगी, और ये पीर नाम सुनो सियाल शरीफ वाले पीर सुबहान अल्लाह, नेरिया शरीफ वाले पीर सुबहान अल्लाह, बारू शरीफ वाले पीर सुबहान अल्लाह, कैलिया शरीफ वाले पीर सुबहान अल्लाह, ए ओ पीर ने, और खड़ी शरीफ वाले पीर, ए ओ पीर ने जिन्ना अलामिया जारी की थी और अपने मुरीदों को दसिया
ਸਾਡਾ ਇਹ ਅਕੀਦਾ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਖਾਜਾ ਹਮੀਦੋਦੀਨ ਸਿਆਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੜੀ ਜ਼ੁਰਤ ਨਾਲ ਕੰਮ ਲਿਆ, ਕਵਾਲੀ ਕਵਾਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਕਵਾਲੇ ਕਵਾਲੀ ਪਿਆ ਕਰੇ, ਦਮਾ ਦਮ ਮਸਤ ਕਲੰਦਰ ਅਲੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨੰਬਰ, ਆਪਨੇ ਫਰਮਾ ਚੁੱਪ ਕਵਾਲੀ ਬੰਦ ਕਰ ਸਪੀਕਰ ਉਹਨੇ ਮੇਰਾ ਲਾਇਆ, ਆਪਨੇ ਸਪੀਕਰ ਮੰਗਾ ਕੇ ਪਤਾ ਕੀ ਆਖਿਆ, ਫਰਮਾ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਲੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨੰਬਰ ਹੈ, ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਿਹਾ। ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਔਲਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੋੜ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਅਕੀਦਾ ਇਹ ਹੈ ਦਮਾ ਦਮ ਮਸਤ ਕਲੰਦਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨੰਬਰ, ਇਹ ਅਕੀਦਾ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਸਾਡੇ ਪੀਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਆ ਕੇ ਮਸਲੇ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾ ਸਕਣ। ਆਪਨੇ ਫਰਮਾ ਸਪੀਕਰ ਇੱਧਰ ਕਰ, ਔਰ ਆਪਨੇ ਬੜਾ ਕੀਮਤੀ ਜੁਮਲਾ ਬੋਲਿਆ, ਫਰਮਾ ਸਾਨੂੰ ਅਕੀਦਾ ਕਵਾਲ ਨਾ ਦੇ ਸਣ, ਉਲਮਾ ਦੇ ਸਣ। ਸਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਦੇ, ਜਿਹਦਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਜਨਾਬ ਉਹ ਜੀ ਫਿਰ ਦਮਾ ਦਮ ਮਸਕਲ ਅਲੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ, ਹਮਨੇ ਇਸ ਇਤਬਾਰ ਸੇ ਕਹਾ ਹੈ, ਮੈਨੇ ਕਹਾ ਇਸੀ ਇਤਬਾਰ ਸੇ ਹਮ ਤੁਝੇ ਰਾਫੀ ਕਹਤੇ ਹੈਂ। ਬੋਲ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਾ, ਅਹਲੇ ਸੁਨਤ ਕਾ ਨਕਸ਼ਾ ਜੋ ਬਦਲੇਗਾ, ਮਾਲਕ ਉਹਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵਿਗਾੜ ਕੇ ਰੱਖ ਦੇ ਸਣ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਲਿਖ ਲੈ। ਖਾਜਾ ਹਮੀਦੋਦੀਨ ਸਿਆਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਮਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਗਜ਼ਾਲੀਏ ਜ਼ਮਾਨ ਦੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਕਮਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਤਵੱਜੋ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਫਰਮਾਈ ਆਪ ਹਜ਼ਰਤ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੇ ਪੀਰਾਂ ਨੇ ਤਰੀਕਤ, ਔਰ ਮੁੜ ਪੀਰ ਲਿਆਸ ਕਾਦਰੀ ਅਤਾਰ ਆਪਨੇ ਵੀ ਕਮਾ, ਜਿਤਨੇ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕੌਮ ਨੂੰ ਬਰੀਫ ਕਰਨ ਵੀ ਸਾਡਾ ਅਸਲ ਅਕੀਦਾ ਕਿਆ ਹੈ। ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਇਹ ਬਾਤ ਵੀ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਆਪ ਦੀਆਂ ਚਾਰ ਬੇਟੀਆਂ ਨੇ, ਚਾਰ, ਜਿਹਦੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਨੇ ਜ਼ਰਾ ਚਾਹ ਕੇ ਦੱਸੋ ਨਾ ਕਰਕੇ ਕਿਤਨੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਇੱਕ ਬੇਟੀ ਦਾ ਵੀ ਇਨਕਾਰ ਕਰੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ, ਦੋ ਟੰਗਾਂ ਵਾਲਾ ਢੋਰ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਾ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਹਿੰਦੇ ਬੈਕੀ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮੰਨ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਬੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਪਰ ਦਫਾਓ ਮੇਰੀ ਧੀ ਦਾ ਕੋਈ ਇਨਕਾਰ ਕਰੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਟੋਟੇ ਕਰਦਿਆਂ, ਕੁੱਤਾ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਬੇਟੀਆਂ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰਦਾ ਪਿਆ, ਤੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹ ਲਾ ਜੇ ਤੇਰੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚੋਂ ਤੇਰੇ ਲਿੱਤਰ ਕੱਢ ਕੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਸਿਰੇ 'ਚ ਨਾ ਮਾਰਾਂ ਤੇ ਆਖੀ ਅਤਾਰ ਦਾ ਬੁਰੀ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਤਮਾਸ਼ੇ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸਾਰੇ ਸੁਣੀ ਤਰਕੜੇ ਹੋ ਕੇ, ਹਮ ਆਪਕੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਸੇ ਖੇਲਨੇ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਮੈਂ ਹਕੀਕਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ। ਕਮਾਲ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਚਾਰ ਬੇਟੀਆਂ ਤੂੰ ਇਨਕਾਰ ਕਰਨਾ, ਜੋ ਨਵਾਂ ਨੇ ਉਹ ਸੁਣੀ ਨਾ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਨਬੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਲੀਫਾ ਬਿਲਾ ਫਾਸਲੇ, ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੰਨੇ ਉਹ ਸੁਣੀ, ਇਹ ਸੁਣੀਆਂ ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਹੀ ਨੇ ਜਨਾਬ। ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਾਤ, ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀਆਤ ਅਹਲੇ ਸੁਨਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਔਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਟੇ ਜਾ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਬਕ ਬਕ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਦੀ ਸੁਣੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਫਤਾਵਰ ਦੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਲਿਖੀ, ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤਕੂਨ ਉਲੀ ਅਸਹਾਬੀ ਜ਼ਲਤਮ ਮਿੰ ਬਾਦੀ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਕੁਛ ਮੁਆਮਲਾਤ ਹੋ ਸਣ। ਵੇਖ ਕੈਸਾ ਗੈਬਦਾਨ ਨਬੀ ਹੈ ਯਾਰ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿਆ ਸ਼ਾਨਾ ਤਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਕੁਛ ਮੁਆਮਲਾਤ ਹੋ ਸਣ। ਯਗਫਿਰੁ ਹੱਲਾ ਹੋਲਾ ਹੁਮ, ਤਰਜਮਾ ਸੁਣੀ, ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿੱਤੋ ਹੈ, ਮਾਮਲਾਤ ਹੋਣੇ ਨੇ ਪਰ ਅੱਲਾ ਨੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਉਂ? ਫਰਮਾਇਆ ਲੇ ਮੁਸਾਬਕਤੀ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਜੂ ਹੋਏ, ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਦਾ ਲੁਤਫ ਹੈ, ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਦਾ ਮੇਰੇ ਜੂ ਹੋਏ, ਮੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ। ਔਰ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ, ਫਰਮਾਇਆ ਕਈ ਬੰਦੇ ਔਸਣ ਜਿਹੜੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਆ ਕੇ ਕੋਈ ਸਿਹਾਬਾ ਨੂੰ ਕੁੱਤਾ ਭੌਕੇਗਾ, ਕੋਈ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਨੂੰ ਭੌਕੇਗਾ, ਕੋਈ ਆਖੇਗਾ ਇੰਜ ਹੋ ਗਿਆ ਇੰਜ ਹੋ ਗਿਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਬਕ ਬਕ ਕਰਨਗੇ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਆ ਫੈਸਲਾ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਹੰਨਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਕਰੇਗਾ। ਅਲਾ ਮਨਾਖਿਰਹਿਮ, ਫਰਮਾਇਆ ਨੱਥ ਪਾ ਕੇ ਅੱਲਾ ਜਹੰਨਮ ਵਿੱਚ ਸੱਟੇਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਜਿਤਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਸਿਹਾਬੀ ਦਾ ਮੁਖਾਲਿਫ ਨਾ ਬਣੀ, ਕਦੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਕਿਸੇ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਬੰਦਾ ਮੁਖਾਲਿਫ ਨਾ ਬਣੀ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ। ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਮਸਾਇਲ ਦਾ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਬਰਾਦਰੀ ਦੇ ਮਸਲੇ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਹੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਕਹਿ ਕਿ ਤਾਜਦਾਰੀ ਮਦੀਨਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਸਿਹਾਬਾ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰ। ਆਉਂਦਾ ਕਲਮਾ ਸਿੱਧਾ ਨਹੀਂ, ਆਉਂਦੀ ਅਲਹਮਦੋ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਨਹੀਂ, ਮੂੰਹ ਤੇ ਦਾੜੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਈਦ ਦਾ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜੁਮੇ ਦਾ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ,
ਉਹ ਮੁੜ ਮੈਨੂੰ ਚੇਤਾ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਸਿਆਬਾ ਹਲੇ ਬੈਦ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੇਖ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਬਾਬਾ ਖਾਦਮ ਰਿਜ਼ਵੀ ਬੜਾ ਚੇਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਨੇ। ਬਾਬੇ ਖਾਦਮ ਨੇ ਪਤਾ ਕੀ ਆਖਿਆ ਜਦੋਂ ਲੋਕ ਸਿਆਬਾ ਨੂੰ ਭੌਕੇ ਨਾ ਤੇ ਬਾਬੇ ਨੇ ਆਖਿਆ ਦਰ ਦਰ ਕੁੱਤੇ ਉਹ ਮਾਲਕਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਪੈ ਗਏ ਆ। सुनो सुनो जितने लोग बैठे हो मैं तुम्हें एक हदीस सुना देना आखिरी गुफ्तगू दा निचोड़े। मेरे नबी ने फरमाया मन अहब्बनी व मन अहब्ब असहाबी व अज़वाजी व अहले बैती व लम यतअन फी अहद मिनहुम व खरज मिन दुनिया अला महब्बतिहिम कान मअया फिल जन्नत यौमल कियामत दरजाति। तर्जमा सुन जिनू समझ आवे। फरमाया ऐं गिणदा आवी फरमाया जिसने मुझसे प्यार किया, दोबारा ना कहना पवे, पांच किलो का सिर ना हिलाओ, टके वाली दबान हिलाओ थोड़ी जी। फरमाया जिसने मेरे सिहाबा से प्यार किया, जिसने मेरी अहले बैत से प्यार किया, जिसने मेरी बीवियां जो ईमान वालों तुम्हारी माए हैं इनसे मुहब्बत की और सारी हयाती ना चौवां दा मुखालिफ न रिया। जदों मरसी ना तो फरमाया जिथे जन्नत असी आना है उथे ही साढ़े नाल प्यार करने वाले बंदे ने भी आना है। क्या मैं उम्मीद करा नबी पाक दा अदब कर सो, आवाज मठी है, नबी दे सहाबा दा अदब कर सो, नबी दी अहले बैत दा अदब कर सो, नबी पाक दी बीवियां जड़ियां साड़ियां मावां ने इन्हां दा अदब कर सो। मैं एडी वड्डी गल ते कदी नहीं कर सकता लेकिन यह मैं तुहानू यकीन जरूर करा देना, इन्हां सारिआं दा बा अदब बन जा तेरा अमल कमजोर भी होया मालका ने तेरा निगाह करके बेड़ा पार कर देने। यार मनिया तेरा अमल कमजोर हा लेकिन तू गुस्ताख ते नहीं सहना, तू बेअदब ते नहीं सहना। अज इत्थे नीयत करके जाओ इस महफिल दे विच कि असा बुजुर्गों का बेअदब नहीं बनना, बा अदब बनना है, बा अदब बनना है। मेरी गल लिख लो और बात को बिल्कुल समेट रहा हूं और उक्का समेट रहा हूं और वो ये है, तवज्जो मेरी तरफ रहे मेरे भाई। दावत इस्लामी तुहाडी अपनी तंजीम है, इन्हां दे नाल तुसी पहले भी बड़ा तावन करदे हो, मैनू अलामा आजम साहब और दीगर दोस्तां दसिया ये डिड्डू तुहाडे ते राजी ही ने, तवज्जो है, लेकिन थोड़ा जिहा तावन होर वधा हो जा। क्या मैं उम्मीद करा गंदो मायगी उशर दे सो ऐसे जो सलामी भाई बैठे हो बिल्कुल उशर कट्ठा करना है, दीवाने हजूर दे ने दसन हजूर दे दे। दोस्ताने मुकर्रम अपने बच्चों दाखिल करवाओ दावत इस्लामी दे माहौल दे विच, कम अज कम दो तो त्रै महीने या एक साल वेखना जे तुहानूं लगे भी तुहाडा बच्चा बा अदब बन गया, निमाजी बन गया, साढ़े हाथ पैर चूमदा है तो समझ जा मैं इलियास कादरी की मेहनत है। मैं मशवरा दे रहा आपनों और यह मैं तेनों एक गल बड़ी झटकी जी कर जावा, जो तेरा बच्चा दुनिया पढ़ता ना जितना ढेर पढ़ता जा सी तू उतना ज्यादा उस तू डरदा जा से, यार बहुत ढेर पढ़ गया है हूँ यदि हाँ च हाँ मिलावनी पौसी जे असा क्या तू आई नहीं है इस रुस जाना है बहुत ढेर ही कड़मा पढ़ गया है। वो गलत भी आखे हाँ ठीक है आप जैसे कह रहे हैं, मैं कह हूं तेन कूए छे तू द्रक मारना है और पढ़ा जेले तो अपने बच्चे हाफिज बनाना है, इन्हें तेरा अदब करना है, आलिम बनाना, तेरे हाथ चुमने, मुफ्ती बनाना, तेरे पैर चुमने। जितना दुनिया ढेर पढ़ता जा सी तू डरना है वो तू बला बन जाना तू ना, तो जितना उस दीन ज्यादा पढ़ना है उस तुहाडे कोलों डरना क्यों बंदा बन जाना सी, हुण बला बनावनी ही ने या बंदा फैसला आप कर, कैसा बनावनी बला या बंदा, सारे हाथ आके कैसा बनावनी, बस अल्लाह खैर सल्ला फिर दावत इस्लामी को चंदा भी दे बंदा भी दे, चंदा देंगे अच्छी जगह पे लगे, बंदा दे बंदे का कपुत्तर बना के देंगे आप। अल्लाह करीम हम सब का हामी और नासिर हो। मदनी चैनल देखते रहिए, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद बाखरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।